have to start point set topology. पहला ज्ञान एक लाइन है, वर्चुअल लाइन है ना, ये तो दिमाग में बिठा लीजिए. वेन एवर यू थिंक ऑफ नंबर्स, थिंक ऑफ दिस लाइन एंड ट्राई टू प्लेस द एलिमेंट ऑफ योर सेट ऑन दिस लाइन. थ्रू आउट ऑनवर्ड वी विल हैव सबसेट्स ऑफ आर एंड देन पॉसिबली सबसेट ऑफ आर टू, है ना. When you go for metric space in topology, then there may be some other kind of subsets as well. But so far here, we'll have only subsets of R. The moment you have subset of R, try to think the element of that set on real line. This is called real line, a virtual line. Iska matlab ye hua that set R. ठीक है, किसी ने लिखा हुआ है. That algebra is language of geometry. Algebra is language of geometry. Geometry is explained through algebra. है ना. When the या तो फोटो बना दो या लेटर भेज दो, ठीक है, या तो लिख के भेजो ना आई एम हैप्पी या स्माइली भेज दो. तो स्माइली इज ज्योमेट्री एंड आई एम हैप्पी इज अल्जेब्रा, ठीक है. सो हियर दिस इज अ सेट. When the element of this set are placed geometrically on a line, that means we have geometrized this set R. This is called virtual line. On this line, there is a point called zero, and on the left and right, the various elements of R are divided. The elements which are on the right hand side, whatever the scale you choose, if an element of R, when we place here, if it is here, it means a distance from 0 is suppose lambda, and it is here, its distance is also lambda if we virtually measure this distance from that point. So here it is, what is lambda? The distance is denoted by this symbol, jo bhi A hai. This is A. This is distance of A from this point 0. If it is lambda, then here it will be minus lambda and here it will be lambda. This simple, and hence it is called absolute value. So never negative. Distance can never be negative. ठीक है. Virtual मतलब mathematically negative नहीं होती है. कोई आपकी तरफ भाग के आ रहा है, आपकी distance कम हो रही है उससे, वो आपको cross करके निकल गया, तो मतलब क्या हुआ इसका? If someone is coming towards you from 1 kilometer running, the distance decreasing. वो आप में भिड़ जाएगा कि that means zero, और बगल से निकल गया. Now it is what? Distance is increasing now. We cannot say now, if we want to say geometrically or algebraic, though we can use the signal sign minus. It is minus something just to denote now it is on the other side. Isn't it? So minus sign is generally used to denote the side. So right hand side, left hand side. The problem of students is what? They have a set, suppose this 2 plus n root 2, n will be natural number. Instant think of the element of S on real line. N belong to natural number. What is the smallest one? 2 plus root 2, where it is? So this is what? So number line has these milestones. So always think of real line with these milestones, 0, right hand side 1 to n, on a distance, unit distance with each, and then place all the element with the help of this. So first element of this set will be on the right of 2, and here it is 3. So 2 plus root 2 is what? 3 point something. So it is on the right of 3 as well, but not 4. So it is somewhere between here. Next element, if I write, it is 2 plus 2 root 2, and 2 root 2 is what? 4.28 sort of something, and this 2, 6 point. So, and again, it will be somewhere here, 6 point something. So, between this point
and here suppose it's between this point, there is no member of the set. True? क्योंकि अब n चेंज करोगे तो मेंबर और आगे जाएगा. ये बहुत फंडामेंटल है बट बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको ये प्रैक्टिस होनी चाहिए कि वेन एवर आई हैव अ सबसेट ऑफ R, माय फर्स्ट टास्क इन फर्स्ट फ्यू सेकेंड शुड बी प्लेसिंग ऑफ द एलिमेंट ऑफ दैट सेट ऑन रियल लाइन. ये बहुत फंडामेंटल है और बहुत इंपॉर्टेंट है. हम लोग बुक पढ़ना शुरू करते हैं, कैसे करते हैं, कोई बुक पढ़ना शुरू करते हैं, चैप्टर स्टार्ट हुआ, वो फर्स्ट पैराग्राफ यानी छोड़ देते हैं. स्टार्ट विद द डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस चैप्टर एंड वी डायरेक्टली गो टू द एग्जाम्पल और डेफिनेशन. वी फॉरगेट दैट फर्स्ट पैराग्राफ, जबकि एसेंस वही है. सो यू स्टार्ट विद रीडिंग रियल आंसर्स इन दिस वे. सेट्स शुड बी द एलिमेंट ऑफ सेट विच इज सबसेट ऑफ R शुड बी प्लेस्ड ओवर रियल लाइन आफ्टर प्लेसिंग टू ऑब्जर्वेशंस. वन, द वे ऑब्वियसली वेरियस एलिमेंट्स विल बी ऑन रियल लाइन, सो दे हैव ऑर्डरिंग, कौन छोटा है कौन बड़ा है. द कॉन्सेप्ट वेदर देयर इज रूल फॉर सक्सेसर ऑन रियल लाइन और नॉट, इट इज नॉट द सेम एज दैट ऑफ काउंटेबिलिटी. हियर इट इज डिफरेंट, इट इज ट्राइकोटॉमी लॉ, गिविंग एनी टू रियल नंबर ओनली थ्री पॉसिबिलिटीज, ए एंड बी. सपोज ए इज लेस देन बी, ए इक्वल टू बी, और ए इज मोर देन बी. दिस ट्राइकोटॉमी लॉ. सो वेन यू हैव अ सेट ऑफ रियल नंबर सबसेट ऑफ R, दीज एलिमेंट विल फॉलो दिस रूल. When you start placing on real line, you find, can we have this kind of succession, ki iske baad ye aayega. If you don't have, then separate issue. For example, Q, rationals. Example, Z, integers. For Z, you have rule for succession. Ab yahan dekha, ye sare Z ke element. Automatic maan chal raha. But for Q, what is next to 0, you don't know. This left of 0, you don't know. As far as countability is concerned, there is rule for successor. That is something else. But here I am talking about larger, smaller. Kaun kisse chota hai, kaun kisse bada hai. So, whenever you have a subset of R, try to do one thing. First, place them on real line and then observe whether there is succession rule or not. It means actually, if I place, can I confirm between these two, there is no other member. Then it is successor. What is next? Means there is no other member of the set on this real line, which is not possible for Q, not possible for any, if set is interval 0, 1, not possible for Q complement, not for algebraic. There are lots of uncountable sets jinke liye possible nahi hai, lots of countable sets jinke liye possible nahi hai. Countable sets can be labeled by function through countability, that is separate issue. Here what I am asking on number line, iske baad theek isse bada kaun aayega, what is the just greater than this or just less than. Got the idea? ये दिमाग में आपको होना चाहिए. दूसरा, जैसे ये एक सेट बनाया 1/n, n belong to natural number. आप पहचाना शुरू करोगे इसको जैसे ही आप लिखोगे. आपको पता है 1 रखने पे ये 1, एक तो ये आ गया 2, 1/2. Now there is no number between these two. 3, 1/3. Next, इनके बीच में कोई नहीं आएगा. There is no member of this between 1/3 and 1/2. One on the left of 1/3, there are infinite. Why? Because there are infinite choices and all are positive, so they has to be right of 0 and left of 1/2. On the right of 1/3 is only 2. 1/2 and 1. Take this as 0, this as 1. This is suppose 1/20 here somewhere. On the right of 1/20, there are 19, finite. But on the right of the left of this, between these two, all the members are there. This is always positive, so always right to 0. Always left of 1/20, if n is greater than 20. So in between this, there are infinite. So what you need to observe just by looking in few first seconds, 10-20 seconds, mein ye ho jana chahiye. The element of this set on real line, between these two point, 1, shayad mil jaye. Jaise isme dikh gaya na, ki kahan hai? In dono ke beech mein hi hai. Ye bhi useful hoga. It will give you boundedness. Then placing, यहां placing भी दिख रही है. आप इसके ठीक बात क्या आ गया तुरंत बता सकते हो. जस्ट आफ्टर 1/374 ऑन द राइट एंड लेफ्ट यू कैन ऑलवेज फाइंड आउट. 375 इज ऑन लेफ्ट एंड 371, 2 और लोअर नंबर्स, राइट, इंस्टेंट दिख रहा है. और इसके तुरंत बाद जो आया 375, इसके बीच में कोई नहीं है यह भी मालूम है. 2/7 इसमें है. It is between 0, 1, but it is not in this set. क्योंकि इसमें कैसे आते हैं 1/n टाइप के.
टू बाई एन टाइप का तो कोई नहीं आएगा इसके अंदर, अगर टू एन एन को प्राइम है तो ठीक है। एक तो ये देखना, तो पढ़ने से कम अपना माइंड सेट फ्रेम कर लेना चाहिए कि हम आगे करेंगे क्या। इन दिस होल पॉइंट सेट टोपोलॉजी, टोपोलॉजी का मतलब भी यही होता है, मैं नॉट गोइंग फॉर सब्जेक्ट टोपोलॉजी, द ग्रामर मीनिंग ऑफ टोपोलॉजी इज ज्योमेट्री, बेसिक ज्योमेट्री। हियर आई एम इंटरेस्टेड इन द रियल नंबर्स एंड देयर प्लेसिंग ओवर रियल लाइन, किसके बाद कौन आएगा, किसके पहले कौन आएगा, इफ आई मेक दिस कट हु इज देयर इन दिस कट, मींस अगर मैं रियल लाइन का एक छोटा टुकड़ा काट के यहां से निकाल लेता हूं तो इसमें कितने एलिमेंट आए एज अ रियल नंबर, और दूसरा एक मेरा सेट और था रेफरेंस में, इसके एलिमेंट कितने आए इसके अंदर। सिंपल क्वेश्चन, माय सेट इज 0 1 एंड आई जस्ट टेक दिस 2 2 4, इन दिस कट इज नो एलिमेंट ऑफ दिस सेट, बट इफ आई टेक क्यू देर आर इनफाइन एलिमेंट ऑफ दिस सेट, सो देर इज रियल लाइन, देर इज रेफरेंस सेट एंड द कनेक्शन बिटवीन द मेंबर ऑफ सेट एंड रियल लाइन। साथ में जो डिस्टेंसेज होती है ना मेंबर्स की, वो दिमाग में आना चाहिए। व्हेन यू प्लेस द एलिमेंट ऑफ एनी सबसेट ऑफ आर ऑन रियल लाइन, ऑलवेज नोटिस देयर इज सक्सेशन, ठीक है इसके बाद ये आ रहा है, इसके बाद ये आ रहा है, देन नेक्स्ट नोटिस व्हाट इज डिस्टेंस बिटवीन देम, इट इज कॉन्स्टेंट और रिड्यूसिंग, है ना। जैसे मैंने ये देखा यहां पर कि रिड्यूस भी हो सकती है, इंक्रीज हो सकती है, अभी इसमें देखा डिस्टेंस है तो रूल फॉर सक्सेशन इज ऑल्सो देयर, बट डिस्टेंस इज डिक्रीजिंग टूवर्ड्स जीरो, इट इज डिक्रीजिंग फ्रॉम जीरो अवर्ड, इट इज इंक्रीजिंग। एन दिस अगेन अ सेट, डिस्टेंस इज कॉन्स्टेंट एंड स्प्रेड ओवर रियल लाइन ऑन द राइट हैंड साइड ऑफ जीरो, डिस्टेंस इज फिक्स वन यूनिट बट स्प्रेड ओवर होल रियल लाइन, दिस नो बाउंड्री, यू टेक एनी पॉइंट ऑन रियल लाइन, दिस इज अ मेंबर विच इज ऑन द राइट हैंड साइड एज वेल एज ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, देर आर मेंबर्स ऑन द राइट हैंड साइड एज वेल एज ऑन द left hand side. If you can find such thing, that means the concept of unboundedness is there, at least from one. Ek set S liya, real line place kiya. If you can ensure, sir, you choose any point on real line, I'll produce elements of my set on both side. It means it is neither bounded below nor bound above. If I can always produce on the right hand side, then it is not bounded above. Always produce left hand side, then not bounded below. This will be the concept. और ये दिमाग में बहुत जल्दी आना चाहिए आपके, मेक अ प्रैक्टिस। बात कहते हैं सर इतनी जल्दी क्यों नहीं समझ में आ रहा क्वेश्चन, टाइम लग रहा है समझने में, इट मींस कि ये जो बेसिक प्रैक्टिस है वो नहीं है, क्लियर। टोपोलॉजी का क्वेश्चन हमेशा आता है, पॉइंट सेट टोपोलॉजी में एक में तो आते ही आता है, सुप्रीम निकालना, इनफीम निकालना, कनेक्टेड, कॉम्पैक्टनेस, बाउंडेड, इंटरवेल, ओपन सेट, क्लोज सेट, इंटीरियर पॉइंट, एक्सटीरियर पॉइंट, है ना, बाउंड्री पॉइंट, फ्रंटियर पॉइंट, ACP, occlusion point, ADP, adherent point, और CDP, condensation point, है ना, isolated point, दुनिया भर के points, ठीक है, yes, I mean, they all are pressure points, ठीक है, किसी को टच करो तो फर्क पड़ता है, ठीक है, so let's start with this, यहां से, जो पहली definition आएगी, यहां से start करते हैं, first term, तो इसको बोलते हैं मंत्र, पहला मंत्र पंचायत टोपोलॉजी का है आर्किमिडियन प्रॉपर्टी, वी स्टार्ट विद दिस आर्किमिडियन प्रॉपर्टी। देयर लॉट्स ऑफ फॉर्म ऑफ आर्किमिडियन प्रॉपर्टी वी यूज इन दिस फॉर्म, इन फ्यूचर वी आर गोइंग टू यूज इन दिस फॉर्म ओनली, ठीक है। फॉर सबको टेंशन शुरू एकदम से ही, बड़ी तकलीफ यही सेंटेंस होता है, फॉर एनी एप्साइलन पॉजिटिव, रियल आंसर्स का एक ये इतनी बार दोहराया गया है कि तो किसी का नाम ले लो वो अपना हो जाए, इतनी बार, फॉर एनी एप्साइलन पॉजिटिव देयर एग्जिस्ट एम अ नेचुरल नंबर, मैं समझाता हूं क्या मतलब इसका, सच दैट 1/n is less than epsilon for all n greater than or equal to m। ये जो तीन लाइन है ना पूरा रियल एनालिसिस इन पे टिका हुआ है, जिसने इसको आत्मसात कर लिया, डाइजेस्ट कर लिया इस तीन को ढंग से, what exactly it means, how we can use these, so ये एनालिसिस को आना शुरू हो जाएगी। एनालिसिस का आने का मतलब ये नहीं होता सर यू गिव मी सीक्वेंस आई विल शो इट कन्वर्जेंट, हाउ यू विल शो, सर वी हैव ऑलरेडी सीन इट ना, फिर तुमने किया क्या जब ऑलरेडी सी देख चुके थे आप कन्वर्जेंस,
So that means to develop the concept of analysis, they are based on various techniques. One of them is this. Let's convert into our own social language. How mathematics relates with social language. See, what is 1 by n when n belongs to natural number? It is again visualized on real line. We are varying n and saying ki this will be less than epsilon. 1, 1 by 2, 1 by 3, 1 by 4 and so on. It seems it is reducing. It seems the numbers are decreasing in their modulus. It's positive, so their distance is itself. They are reducing the distance from origin. We should say this. Mathematically, wo ye kehna cha raha hai ki the distance of 1 by n, this is positive. The distance of 1 by n from 0 can be made as small as we please. ठीक है, this is based over sequence concept. मैं थोड़ा सा भी छापना मत तो मैं लिखूंगा यहां पर, पक्का ना? छापना मत, जब छपवा देंगे जब जरूरत पड़ेगी तब, अभी नहीं. This is suppose a water tank of 1 meter, say it is filled with water, and here we have a tap. The moment we open this, and water starts coming out from this tap, this water tank. At 8 o'clock in the morning, it is filled. It is completely filled with water, and I release this tap, and water is coming out. This height, yahan suppose paper boat hai. We have a paper boat. Aisi hoti nahi, matlab meri paper boat aisi hai. So this paper boat is coming down with the water level. True. The distance between paper boat and this is reducing, this is decreasing. Now, at 8 o'clock, it was here, the distance of this paper boat from base is 1 meter. At 9 o'clock, it will be less than 1 meter. At 10 o'clock, less than again, and so on. Yehi toh raha hai na? When its distance will be 0, if I know the amount of water coming out, I can find out. If per hour, how much water is out? So, ye mujhe malum hai, volume mujhe malum hai, to base area into height equal to volume, nikal lunga height, nahi mil jayega aaram se. Ab character ye hai, after each hour, the height is half of the previous one. After each hour, height is half. At 9 o'clock, what is height? At 10 o'clock, 1 by 4. When this water tank will be empty? Nana, khali ho raha hai, aap to keh rahe ho. Ab khali ho raha hai, to kab khali hoga? When this paper boat will be at the base? Kab hoga base pe ye paper boat? What is M? ठीक है, कब होगा खाली ये? कभी नहीं ना. मैथमेटिकली ये कभी भी हम लोग बात करते नहीं है इस तरह से. हम लोग क्या बोलते हैं, टू क्लेम दिस पेपर बोट इज कमिंग डाउन और दिस वॉटर टैंक इज बींग एम्प्टी, व्हाट वी से, द हाइट और वॉटर लेवल इज डिक्रीजिंग गोइंग टूवर्ड्स दिस. And to claim this, only one sentence is used. The distance between this and this can be made as small as we please. ठीक है, आपको ये भी, आपको जो दिख रहा है ना कि खाली हो रहा है, ये भी कोई नहीं मानेगा. अगर खाली हो रहा है तो खाली होना चाहिए ना उसको. If it is being emptied, it should be empty after certain time. तो ये कोई पूछ रहा है कब खाली होगा, तो वो भी झूठ बोल रहा है, आप भी झूठ बोल रहे हो. मैथमेटिकली ऐसा कभी नहीं होता. कब ये इधर आ रहा है, इसका सिग्नल कहां से मिल रहा है? Distance between this and this can be made as small as you please. What is distance? 1 upon 2 is for n. After n hours. And this can be made as small as you please. By Archimedean property. And then you will say, yes, it is being empty. आप जब claim करोगे ना कि ये खाली हो रहा है, तो सामने वाला ये नहीं पूछेगा कब खाली होगा. वो पूछेगा ये accept कर लीजिए अब. In mathematics, whenever we say something is tending towards something, nobody asks when it will reach. They ask, claim whether it is tending or not. And common understanding is what? If something is tending towards some point, the distance should decrease. If distance is decreasing, you should be able to give me the method when I can make distance less than this number.
If I am saying I am going towards Mumbai, my claim is I am going towards Mumbai, suppose, you will say, okay, if you are going towards Mumbai, then your distance from here to Mumbai should decrease. Tell me when you will be 100 kilometers away from Mumbai. Ye to puchoge aap. If I am going at certain day, there has to be distance less than 100 kilometers. Pakka na? Okay, I'll calculate. Okay, this, I'll state this. I'll give you a date. Okay, see, after 26 February, my distance from Mumbai will be less than 100 kilometers. Okay, when will be 10 kilometers? Then again, I'll calculate. कि भाई उसके बाद मेरी स्पीड क्या होने वाली है, मैं कहीं रुकूंगा नहीं रुकूंगा. देन आई विल से ओके 3rd मार्च. देन यू विल से 1 किलोमीटर. आई विल अगेन कैलकुलेट बिकॉज इट्स माय जर्नी. आई नो वेयर आई हैव टू स्टे एंड हाउ आई हैव टू मूव. फॉर एवरी डिस्टेंस गिवन बाय यू, इफ आई कैन गिव यू डेट, आप मुझे डिस्टेंस दो, मैं आपको डेट दूंगा. ठीक है, फॉर एवरी डिस्टेंस गिवन बाय यू आई एम एबल टू गिव यू डेट, यू शुड एग्री. क्योंकि मैं आपको फिर थोड़ी देर बाद जब ज्यादा दुखी करोगे ना, तो आई विल गिव यू अ फार्मूला. यू पुट योर डिस्टेंस इनटू दिस एंड फाइंड योर डेट. इफ माय फार्मूला इज वैलिड फॉर एवरी डेट, तो आप 1 सेंटीमीटर रखोगे तब भी निकल के आएगी डेट. कि 15 मार्च को दोपहर को 12:17 पे माई डिस्टेंस विल बी 1 सेंटीमीटर, बट आई विल नेवर रीच वो जो 0 किलोमीटर मुंबई लिखा हुआ है ना. आई विल बी हियर टचिंग, नॉट टचिंग, 1 सेंटीमीटर, 1 मिलीमीटर, 1 दिस. सो नो वन आस्क यू वेन यू विल रीच देयर, दे विल ऑलवेज आस्क यू वेन योर डिस्टेंस विल बी लेस देन दिस, एंड देयर हैज टू बी मेथड. दिस 1/m इज गोइंग टूवर्ड्स जीरो एज इट इज विजुलाइज्ड. हियर इट इज 1/1 n इक्वल टू 1, देन हियर 1/2, देन हियर 1. इट इज गोइंग टूवर्ड्स जीरो. इफ रियली इट इज गोइंग टूवर्ड जीरो, डिस्टेंस बिटवीन 1/n एंड जीरो, दिस विल बी 1/n ओनली. Can be made as small as we please. This is this epsilon. तो ये आप मुझे दे रहे हो, मैं जो n calculate करके दे रहा हूं वो क्या है, वो मेरी date है. ये आप distance दे रहे हो. So epsilon and delta throughout real analysis are used to mention distance. Epsilon delta ये दोनों एक ही चीजें हैं, दोनों. And it is not very small or very large. It is just distance. You can give me epsilon 3 million. I don't have any problem. Epsilon equal to 3 million. Why epsilon equal to 0.1? It can be 3 million or 3 trillion. It can be anything. That depends on the object which is moving. If your talk, your function is about distance between the stars, celestial distance, then epsilon equal to 1 kilometer is very small. If any meteor or any object passing through Earth, it goes through 5,000 kilometers, it's very dangerous. From Earth, it is moving just 5,000 kilometer, but they will say, just vapore, just 5,000 kilometer, isn't it? Aur ek goli chali gaya yahan se 1 centimeter se, just idhar se nikli hai. So that depends on object. So epsilon and delta are concept of distance. They are notation for distance. Got the idea? So real answers mein epsilon delta se darna mat, ye aapke sabse acche dost hain. The best friend in real answers are epsilon delta. Try to make friends with these two. They are just distances. Ek distance wo deta hai, ek distance aap dete ho. Wo kehta hai, take my epsilon, you take this my delta. Sometimes you give delta or sometimes you give m. But only epsilon and m, then this is distance, this is process. Fx minus fa less than, whenever x minus a is less than delta, both are distance. Distance between fx and fa can be made as small as you please. Achha, batao isse kam kab hogi? Ye lo delta. अब देख लेना इससे कम होगी. तो दे गिव यू एप्सिलॉन, आई गिव देम डेल्टा. सो दिस इज डेल्टा एप्सिलॉन गेम इज लाइक दिस. यू आर गिवन एप्सिलॉन, सो एप्सिलॉन इज नॉट योर हेडेक. यू आर गिवन एप्सिलॉन. व्हाट आई विल डू, आई नो व्हेन माय एग्जामिनर सेइंग कि यार जरूरी तो नहीं तुम बॉम्बे जा रहे हो, आई नो ही विल गिव मी डिस्टेंस. तो आई विल मेक अ फार्मूला ऑफ डी. डी इज अननोन एंड दैट फार्मूला विल बी गिवन टू दैट एग्जामिनर. वो अपना डी रखेगा, निकाल लेगा. इफ माय फार्मूला कैन गिव डेट फॉर एवरी डी, he should accept or not. तो पूरे real analysis में यही चलता है. When norm n tends to infinity, a n tends to l. X tends to a, fx tends to l. X tends to a, fx tends to fa. More fx minus fa upon x minus a, x tends to a, this tends to l, called derivative. Norm p tend to 0, upf minus lpf tend to 0. For any epsilon, whenever norm p is less than delta, upf minus lpf is less than epsilon.
isn't it? Riemann integrability, bounded variation, improper integral, function of two or more variables. Everywhere this tendency is used. So you got the point tendency. So in real analysis, we measure actually tendency. We notice actually tendency. This is the first tendency which is given by Archimedean property. What Archimedean property says? Distance between 1 by n and 0 can be made as small as we please. Got the idea? Distance between 1 upon n and 0. 1 upon n is always positive. N is natural number. N is natural number. So these points are moving. So this m, for example, 1 upon n, when it will be less than 0.01, I'll say take n is greater equal to 101. True. 0.125, I'll say n is greater than equal to 9. Because 1 by n equal to 0.125 when n equal to 8. Hai na? So 1 by 8 is equal to 0.125 and less than 0.125 when this is greater than 8. That means this n is greater than 8. So you have formula 1 upon n. If it wants to be less than epsilon, so n has to be greater than 1 upon epsilon. So n, what should be m? Ye m banaya jata hai. This is m. We will learn how to construct m, sequence series of real numbers, sequence series of functions, limit, continuity, differentiability, Riemann integrability. Everywhere, this is the central concept. Something is moving towards something and you have to find conclusion. Got the point? So before we go for that, let's learn this. Ye clear ho gaya yahan par to? Ki 1 upon n can be made as small as we please. Similarly, sab ek to ye form, ek form ye bhi hota hai. If A is greater than 0 and B is any real number, there exists n a natural rational irrational in sab pe dhyan jana chahiye kahan se utha rahe hain hum log kis pe focus kar raha hai wo theek hai so that n is real b kisi bhi positive real number ko kisi bhi dusre number se wo positive or negative agar b negative kuch nahi karna humko n equal to 1 will work if b is negative a is always more than b so what is n 1. But even if B is positive, we can always increase this number by A. There has to be suitable natural number. Milega, milega. This is first form. This is second form. Theek hai. Archimedean property. Ab yahan se start karte hai. Next. This was Archimedean property. Yahan se hum log charcha karenge bounded set, interval, neighborhood, and with the help of these terms, bounded set, interval, and neighborhood, the discussion over ADP, adherent point, ACP, accumulation point, and CDP, condensation point. Then, with the help of these three, we talk about interior, exterior, boundary, center point, and with the help of these four, five points, open set, closed set. Clear? That is the concept. Likhte hain. First definition aa rahi hai. Huh? M natural number है ना वो ये कहेगा अच्छा बताओ 1 upon n कब 0.25 से छोटा होगा बताओ ऐसा क्या n होना चाहिए 4 पे तो बराबर हो गया 5 पे 1 upon 5 1 upon 6 ये सब इससे छोटे हो गए नहीं हो गए तो m मिला नहीं मिला आपको what is m now m equal to 5 ye keh pa rahe ho ki 1 upon n is less than 0.25 when n is greater equal to 5 which is m to ye keh raha hai 1 upon n koi bhi diya jaye aisa m mil jayega humko jab ye isse confirm ho gaya na ye ab ye kasam ho gayi theek hai isko koi mana nahi kar sakta koi keh sakta hai sir ek to epsilon aisa zarur pakka hai jiske liye m nahi milega hai aisa koi nahi sir ek to monoid aisa hai jisme identity element nahi hai सर एक तो बाइनरी ऑपरेशन ऐसा इसमें ए स्टार भी सेट में रहती नहीं है बाहर चला जाता है इजंट इट तो दिस 1 अपॉन एन
आप मुझे एप्सिलॉन दो, मैं आपको एम दूंगा. ये इतनी बार चर्चा में आएगा ना, वेरी वेरी यूजफुल कॉन्सेप्ट, वेरी यूजफुल. हम सिम्टम की बात कर रहे हैं, इसकी ये ना इस सिम्टम पे क्लेम हो जाता है. इफ यू कैन फाइंड एम, इट गिव्स यू कंक्लूजन कि वन अपॉन एन इज टेंडिंग टुवर्ड्स जीरो. जब ये लिखते थे ना, मॉड ए एन माइनस एल इज लेस देन एप्सिलॉन व्हेन एवर एन इज ग्रेटर इक्वल टू एम, ये इसका ये जो है ना, ये इसको ऐसे क्लिक करोगे ये खुल जाता है. इट मीन्स दिस, कोई कहता है ना ए एन एल पे जा रहा है, कोई नहीं मानेगा. कब मानेगा? जब ये मैं जाऊंगा अपने टीचर के पास ना, सर मेरी सीक्वेंस ए एन है ना वो एल पे कन्वर्ज कर रही है, माय सीक्वेंस ए एन कन्वर्जेस टू एल. पढ़ा होगा बीएससी सब टर्म, हम फिर सीखेंगे, बट जस्ट टेक रेफरेंस ऑफ दैट कि व्हेन आई से माय सीक्वेंस ए एन कन्वर्जेस टू एल, माय एग्जामिनर विल से ओके, व्हेन इट विल रीच टू एल, कोई नहीं, वही मुड़ लेंगे हम भी वो भी. ये तो पॉइंट ऑफ डिस्कशन ही नहीं है, ये आउट ऑफ रेफरेंस है. इस बात का कोई मतलब मैथ्स में नहीं लिया जाता, कभी नहीं लिया जाता. व्हेन समवन सेज ए एन टेंस टू एल एंड देन एग्जामिनर आस्क व्हेन इट विल रीच टू एल, तो वही बातचीत ही बंद हो जाती है. सपोज आई आस्क यू हाउ आर यू, यू से इट्स वेरी कोल्ड. व्हेन यू कंप्लीट योर ग्रेजुएशन, मिल्क इज वेरी हॉट. हम दोनों किस टॉपिक बात कर रहे हैं? इज इट जस्ट कम्युनिकेशन गैप ना, वो कोई और, वही बात. द मोमेंट आई से ए एन टेंस टू एल एंड वी आस्क व्हेन इट रीचेस टू एल, इट मीन्स दिस काइंड ऑफ आंसर, व्हाट्स योर नेम, इट्स वेरी हॉट. ओके, योर नेम इज वेरी हॉट, नो नो, इट्स वेरी हॉट. द सेम थिंग, सो नेवर एवर आस्क व्हेन दिस विल रीच टू एल. नाउ व्हाट इज कंसेंसस ऑन विच टर्म, व्हेन इट इट्स डिस्टेंस फ्रॉम एल इज लेस देन दिस नंबर, गॉट द आइडिया. इसने मुझे यही बताया है, 1 upon n is tending to 0, my claim was, he said, okay, when its distance from 0 will be less than epsilon, I'll give him m. ठीक है, और ये m कहां से निकालना है? जो मुझे बार बार दे रहा है ना, तो मैं m के लिए उसको फॉर्मूला बना के दे दूंगा. सर एक काम करना, ये रख लो अपने पास, इसमें रखना आपका अपना epsilon, 0 होना नहीं चाहिए epsilon. ओके, epsilon 0, सर ये तो वही बात होगी ना, कब पहुंच रहा है, डिस्टेंस 0 मतलब when it is reaching, and ये तो अलाउड ही नहीं है. So this is that symptom by which I say 1 upon n is tending to 0. The whole Archimedean property is based over this. 1 upon n is tending to 0. And this is claimed by this method. ये वो symptom है जिनसे ये claim होता है. ये वो symptom है जिससे ये claim होता है. ये symptoms है. नहीं, जैसे कोई बीमार हो, डॉक्टर आता है, दिखता है, हाँ तो अच्छा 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 ऐसे सर, देखा दो तीन चीज, आंखें खोलो, कैंसर है. ऐसे टेस्ट नहीं होता ना. ये सिम्टम किसके है? जुखाम है, बुखार है टाइप, कुछ कुछ बोल सकता है. दिस सिम्टम उससे क्लेम होता है. तो मैथमेटिकली ये 100% क्लेम होता है, भले डॉक्टर ना क्लेम कर पाए. नहीं, कोई 125 साल के दादाजी लेटे हुए हैं, रोज सुबह लोग उठ के एक बार तो देखते होंगे है कि गए, जिस एज में है वो, एक दिन सुबह उठे उनको आवाज दी, हिलाया वाला है, वो नहीं बोले, तो आप थोड़ी कह दोगे चलो लेको चलो, यू विल कॉल डॉक्टर बिकॉज दे आर एलिजिबल, दे विल कम, डॉक्टर विल कम एंड देन वो ये सब टेस्ट करेगा, ये सब टेस्ट करेगा एंड देन दिस क्लेम, वो आंख खोलेगा, ऐसे ऐसे करेगा, ओके नाउ ले जाओ. जैसे आप उठाने, वो फिर से उठ के बैठेगा, डॉक्टर साहब फीस ले जाओ. दैट मीन्स दिस इज नॉट करेक्ट. दिस इंप्लाइज दिस. तो ये कभी भी ना, मैं इसको बड़ा कॉशन लेता हूं, इट डज नॉट मीन यू आर फोर्सिंग ए एन टू एल. ये कभी मत समझना कि एन टेंस, जब लिखते हो ना जीरो लिमिट एन, देखो सर एन बड़ा करते जा रहे, जीरो हो गया. नो, दिस इज कंक्लूजन फॉर दिस, ये क्लेम है. ये कभी अपने आप नहीं आता. यू विल नेवर से साइन वन बाय एन इक्वल टू जीरो दिस लिमिट. कैसे? सर एन टेंस टू इन्फिनिटी में जीरो बन गया, जीरो बन गया. नो, वी हैव टू क्लेम बाय दैट मेथड. सो मैथमेटिकली यही माना जाएगा. मैं अपने सर के पास जाऊंगा, सर मेरी सीक्वेंस कन्वर्जेंट है, ओके, टेक दिस एप्सिलॉन, गिव मी एम. वो थोड़ी पूछ और पूछेगा, द मोमेंट आई क्लेम ही विल गिव मी एप्सिलॉन, आई हैव टू गिव, सर ये लो आपका एम. अच्छा, दूसरा एप्सिलॉन ये वाला, सर ऐसे ऐसे मेरे पास फंक्शन है जिसमें निकाल के उसको दे रहा हूं. जब चार पांच बार कहेगा ना, तो मैं फंक्शन उठा के वापस कर दूंगा, सर ये फंक्शन लो आप निकाल लेना. बट वाइल गिविंग फंक्शन आई बी वेरी केयरफुल, कहीं मैं इसमें से तो ही निकाल रहा था. जैसे मैंने उसको दिया तब तो काम कर गया, अब वो कहेगा रखो एप्सिलॉन इक्वल टू 1 अपॉन 2, सॉरी सर, क्योंकि अब तो नहीं आएगा.
That means either my claim was not correct or my function is not correct. That claim is either not correct, कि जिससे मैंने, जैसे यहां तो हर जगह define हो गया, नहीं हो गया, ये तो define नहीं हो रहा ना, ये क्यों लगाया मैंने? क्योंकि मुझे natural number ढूंढना है, greatest integer, है ना, ये positive है तो आएगा तो positive ही हमेशा, मुझे greatest integer नहीं है, ये ceiling function है. This is not greatest integer function, this is ceiling function. इसे ceiling function बोलते हैं. इसका मतलब होता है right side integer. ये फ्लोर फंक्शन जिसे आप ग्रेटेस्ट इंटीजर बोलते हो, दिस कॉल्ड फ्लोर फंक्शन. इसमें लेफ्ट वाला आता है, दिस कॉल्ड सीलिंग फंक्शन. इसमें राइट वाला आता है, जैसे माइनस 1.3 ये लेंगे, दिस विल इक्वल टू माइनस 1, जबकि माइनस 1.3 ये करेंगे तो इसमें माइनस 2, है ना. 0.5 में सीलिंग क्या देगा मेरे को 1, और 0.5 में फ्लोर क्या देगा मेरे को 0. तो हमें बड़ा वाला चाहिए, उसके बाद तो होल्ड कर ही जाएगा ना. सो लेट स्टार्ट विथ सम डेफिनेशंस. पहला टर्म आ रहा है बाउंडेड सेट. बाउंडेड सेट, ये जो 1/n है ना, इसका इस्तेमाल ऐसे करना है आपको. यू एड 1/n इंटू ए, कहीं पर भी आप ये एड कर दो, n बड़ा करते जाओ. What you are doing? Getting closer to A or not? So when we want to get closer to A, what we do? We add 1 by n and start increasing n. So this will be less than A plus epsilon when n is get equal to m. पक्का? ये use है इसका, कि how we use Archimedean property. लिखे bounded set first term. Let S be a subset of R. बाउंडेड सेट में ऊपर सुपर हेडिंग है बाउंडेड सेट, बड़ी हेडिंग बाउंडेड सेट्स, उसमें दो छोटी छोटी हेडिंग्स आती हैं, अपर बाउंड्स, लोअर बाउंड्स एंड देन रेफ्स. लेट एस बी एस सबसेट ऑफ आर इफ देयर एग्जिस्ट बीटा बिलोंग्स टू आर सच दैट फॉर ऑल एक्स बिलोंग टू एस, एक्स इज लेस देन और इक्वल टू बीटा. देयर एग्जिस्ट, एक भी मिल जाए ऐसा, दैट इज ऐसे भी लिखते हैं, देयर डज नॉट एग्जिस्ट, ठीक वैसे ही बोलते ना, देयर डज नॉट एग्जिस्ट वाई बिलोंग टू एस सच दैट वाई इज ग्रेटर देन बीटा. इसके बाद या तो ये लिखिए या ये लिखिए, देयर इज बीटा बिलोंग्स टू आर, एक ऐसा रियल नंबर मिलना चाहिए कि ऑल द एलिमेंट ऑफ एस आर लेस और इक्वल, और ठीक वही डेफिनेशन ये भी आ रही है कि नो एलिमेंट इन एस इज मोर दैट मीन्स लेस और इक्वल, देन बीटा इज कॉल्ड एन अपर बाउंड, एन अपर बाउंड, ठीक है, अपर बाउंड. And then for all t greater than beta, हमने supreme function define किया भी नहीं अभी ना कुछ भी, हाँ यहां से इतना हो गया, then this implies beta is an upper bound and for all t greater than beta, why n upper bound? जरूरी नहीं यूनिक हो, all t greater than beta, t is also an अपर बाउंड ऑफ एस, एंड देन एस इज कॉल्ड बाउंडेड अबव, बाउंडेड अबव. अभी हमने ये नहीं बताया सेट बाउंड है कि नहीं है, मेरा इंटरेस्ट था केवल बाउंड ढूंढने में. फॉर एग्जाम्पल देखो, टेक एस इक्वल टू 1 by n, n belong to natural number. For all x belong to s, x is less than or equal to 1, x is less than or equal to 2, x is less than or equal to 3 and so on. ये सारे क्या हो गए? But there exists 1 belong to s such that 1 is greater than half. Suppose this is not beta. This cannot be upper bound.
एक भी एलिमेंट ऐसा मिल जाए जो उससे बड़ा हो जाए, इसको भी लिख लेना चाहिए, लिख लीजिए, गामा बिलोंग्स टू आर इज नॉट एन अपर बाउंड ऑफ एस इफ देयर एग्जिस्ट टी बिलोंग्स टू एस सच दैट टी इज ग्रेटर देन गामा. जितना इंपॉर्टेंट ये है ना, उतना इंपॉर्टेंट ये है, किसी रियल नंबर को क्लेम करना इट इज एन अपर बाउंड और नॉट, तो क्लेम तो ऐसे करते हैं, बट डिस्क्लेम करना कई बार ज्यादा आसान हो जाता है. एक एलिमेंट ढूंढ लिया जो उससे बड़ा है, एक भी एलिमेंट ढूंढ लिया हमने जो उससे बड़ा हो गया, सो इट इज नॉट एन अपर बाउंड. तो व्हेन सेट इज बाउंडेड अबव, सो नोट यहां से डेफिनेशन आ रही है मेरे पास, एस इज बाउंडेड अबव इफ एंड ओनली इफ देयर एग्जिस्ट एन अपर बाउंड बीटा से. एक तो मिलनी चाहिए. अब बताओ एम्प्टी सेट बाउंडेड अबव है कि नहीं है. एम्प्टी सेट बाउंडेड है कि नहीं है. एम्प्टी सेट हाउ यू राइट, नहीं नहीं अपनी डेफिनेशन के हिसाब से, इज बाउंडेड अबव, टेक टेक बीटा इक्वल टू वन, एक ले लिया हमने बीटा. नाउ डेफिनेशन, देयर डज नॉट एग्जिस्ट वाई बिलोंग्स टू फाई सच दैट वाई इज ग्रेटर देन वन. दिस इंप्लाइज वन इज एन अपर बाउंड ऑफ एस विच इज इक्वल टू फाई. नहीं, इनफैक्ट फॉर ऑल ए बिलोंग्स टू आर, ए इज एन अपर बाउंड ऑफ एस. एस इक्वल टू वॉट, फाइव. चाहे जो रियल नंबर ले लो ना, वो काम कर जाएगा. चाहे इसको तो कोई भी काम कर, वाई वाई वन, सो फाइव इज बाउंडेड अबव. सिमिलरली लोअर बाउंड, लेट एस बी ए सबसेट ऑफ आर इफ देयर एग्जिस्ट अल्फा बिलोंग्स टू आर सच दैट, अब यहीं से दो वर्जन आ रहे हैं ना, सच दैट फॉर ऑल एक्स बिलोंग टू एस एक्स इज ग्रेटर इक्वल टू अल्फा, और सच दैट फॉर देयर डज नॉट एग्जिस्ट एक्स बिलोंग्स टू वाई इज देन alpha is called a lower bound of s and s is called bounded above below. ye bhi kaam ki cheez hai. there does not exist any element s which is more than less than alpha, that means all the element are either इक्वल और ग्रेटर. ये तो कह रहा है, ये क्या कह रहा है, एस के सारे एलिमेंट अल्फा से बड़े हैं या इक्वल हैं. ये क्या कह रहा है, एस का कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं जो इससे छोटा हो. बात तो वही है ना, वो जो पंडित जी ने कहा था राजा को, आपका पूरा खानदान आपके सामने मर जाएगा, राजा ने टांग दिया ऊपर. ये क्या बकवास कर रहा है. दूसरा आता है कहता सर आपकी उम्र अपने खानदान में सबसे ज्यादा है. नहीं, इट वॉज समवट डिसेंट, बात तो वही थी अभी भी है ना. तो वो जो कहने का तरीका है कि यहां पर इससे मुझे सीधे मिल जाता है कि एम्प्टी सेट इज बाउंडेड बिलो. इससे इस मेथड जैसे अप्लाई करता हूं, साफ दिखता है कि एम्प्टी सेट इज बिकॉज देयर इज नो एनी, टेक एनी रियल नंबर दैट विल बी लोअर बाउंड, है ना. एंड दिस इंप्लाइज इज bounded below. Why? For any alpha you choose, there does not exist any x belong to s which is phi such that x is less than alpha. So alpha is a
लोअर बाउंड ऑफ एस। कोई दिक्कत नहीं है, नहीं एग्जाम्पल ऐसा हो सकता है एस इक्वल टू सिंगलटन वन फॉर ऑल एक्स बिलोंग टू एस, एक्स इज ग्रेटर इक्वल टू वन और नॉट, सब इक्वली आ रहे हैं, कहां फेल कर रही है कंडीशन, इंप्लाइज वन इज लोअर बाउंड फॉर ऑल एक्स बिलोंग टू एस, एक्स इज ग्रेटर लेस देन इक्वल टू वन, इंप्लाइज वन इज अपर बाउंड। इट इज क्वाइट पॉसिबल अ नंबर इज लोअर बाउंड एज वेल एज अपर बाउंड, ठीक है। बेसिक डेफिनेशन पर रहिए, नो एलिमेंट कैन एक्सीड दैट एलिमेंट से अल्फा, देन अल्फा इज अपर बाउंड, ऑल द एलिमेंट आर लेस और इक्वल टू दैट इज अपर बाउंड। ये तो कह रहा है दोनों का मतलब सेम, ऑल द एलिमेंट आर ग्रेटर और इक्वल टू लोअर बाउंड, नो एलिमेंट इज लेस देन लोअर बाउंड। दो तरीके कहने के ना, सारे उससे बड़े हैं या कोई भी एलिमेंट उससे छोटा नहीं है। ऑल आर ग्रेटर इक्वल टू एक तरीका हुआ लोअर बाउंड, और नो एलिमेंट इज लेस देन ये भी तरीका हुआ लोअर बाउंड का। सो यू हैव टू क्लेम इन दिस वे, सो अ सेट कैन हैव लोअर बाउंड मे नॉट हैव अपर बाउंड। फॉर एग्जाम्पल ऑल एन, फॉर ऑल एक्स बिलोंग्स टू एन, एक्स इज ग्रेटर इक्वल टू वन और नॉट, एक्स इज ग्रेटर इक्वल टू जीरो, एक्स इज ग्रेटर इक्वल टू माइनस वन, दे ऑल आर ट्रू और नॉट, सो दिस इज दे ऑल आर लोअर बाउंड। सो एन इज बाउंडेड बिलो ठीक है। नाउ वी हैव अ डेफिनेशन बाउंडेड सेट, अब लिखिए बाउंडेड सेट, अ सेट इज सेट टू बी बाउंडेड, अ सेट इज सेट टू बी बाउंडेड इफ इट इज बाउंडेड बिलो एंड अबव बोथ, अ सेट इज सेट टू बी बाउंडेड इट इज बाउंडेड बिलो एंड अबव बोथ that is there exists a pair of a lower end and upper bound that is there exists a pair of a lower and an upper bound there exists a low pair of a lower and an upper bound, ye dono mil jayenge, ek bhi pair mil jaye to hum keh denge wo hamara set bounded hai। so first अब इतनी डेफिनेशन बाद में जो पॉइंट्स हैं वो नोट करना है आपको वन बाय वन। दिस द वे वी से सेट्स आर बाउंडेड और अनबाउंडेड। नाउ रिजल्ट्स एंड प्रॉपर्टीज, नंबर वन एम्प्टी सेट इज बाउंडेड, व्हाई, एनी रियल नंबर सर्व्स द पर्पस, टेक एनी रियल नंबर दैट विल दैट इज अ लोअर एज वेल एज अपर बाउंड, और टेक एनी टू नंबर इट इज बाउंडेड। N is bounded below but not above, so N is not bounded. Next, whenever a set is bounded above, next note, whenever a set is bounded above, there are infinite upper bounds. Similarly, if bounded below, there are infinite lower bounds. ये तो हमने देखा भी। Whenever a set is bounded above, it has infinite upper bounds. If bounded below, it has infinite lower bounds. हम करते क्या है, एक बार bound मिल भर जाए, again we go back to real number, ठीक है, real line, this is set 0. Suppose this is upper bound,
दिस अपर बाउंड. एक मिल गया बीटा. नाउ ऑल द नंबर्स राइट टू बीटा आर अपर बाउंड. जो इसके राइट में होंगे उससे बड़े होंगे. अगर ये अपर बाउंड सारे अपर बाउंड होंगे, व्हाट वी डू, वी गो टूवर्ड्स लेफ्ट, रिड्यूस इट. नाउ वेदर देयर इज नंबर बिटवीन दीज टू पॉइंट ऑफ एस और नॉट. इफ नो, दिस ऑल्सो अपर बाउंड. वी अगेन मूव टूवर्ड्स दिस एंड टूवर्ड्स दिस. द मोमेंट वी स्टॉप एट सर्टेन पॉइंट, सपोज दिस इज, इट मीन्स अमॉन्ग अपर बाउंड दिस इज वॉट, द स्मॉलेस्ट वन इधर आ रहे हैं इस तरफ. सिमिलरली इफ वी हैव दिस लोअर बाउंड, so all the number here they are also lower bound, we go towards right. If this also lower bound, they are all lower bounds. And this way, if we stop here and no number right of this is lower bound, so among lower bound, this is the largest one. This is the largest one. In this way, we try to establish uniqueness of a special bound called supremum and infimum. They are least upper bounds among upper bounds, the least upper bound, or among lower bound, the greatest. Clear? So, likh lijiye supremum and infimum of the set. Sup S. Sup S. Say M. The least upper bound. That is L U B. इसका मतलब क्या हुआ? ये इंपॉर्टेंट कहने का मतलब, फॉर ऑल x बिलोंग्स टू S, x इज लेस देन इक्वल टू M, एक तो अपर बाउंड होना चाहिए इसको. ये तो मतलब हुआ ना, अपर बाउंड चाहिए चाहिए ना हमको. फॉर ऑल x बिलोंग टू S, x हैज टू बी लेस देन इक्वल टू M. बट साथ में क्या कह रहा है, यानी इससे छोटा कर दे हम तो इट शुड फेल टू अपर बाउंड. एंड फॉर एनी एप्साइलन पॉजिटिव, ये छोटा करने का तरीका, उसमें से एप्साइलन सेपरेट कर देंगे तो छोटा हो जाएगा. जिसको सेपरेट करना होता है वो पॉजिटिव होना चाहिए, तभी छोटा कर पाओगे. मैं आपको -10 rupees दे दूं, बाहर ही धर लूंगा, मेरे वापस करो. ठीक है, तो फॉर एनी एप्साइलन पॉजिटिव there exists t belongs to s such that t is greater than m minus epsilon. ye sabse acha tarika hota hai kehne ka upper bound supremum. if you want to claim m is supremum, always do this. try to claim ki this is upper bound 1, and whenever we subtract something positive it fails to be upper bound. means koi na koi element s mein zarur prakat ho jayega jo usse bada hoga. for example, let S equal to 0, 1 intersection 0 root 2 intersection Q. This is S. What is suggestion? Suggestion is real line. Place karte hain 0 aur ye root 2, inke beech mein honge element. To yahan yahi aa rahe hain. This is not member. But ye to tay ho gaya कि फॉर ऑल x बिलोंग टू S, x इज लेस देन इक्वल टू √2. आएंगे तो इसी में ना, उसके बाहर जाने से रहे. वहां 0 और रूट टू के बीच के जो रैशनल है वो मेरे सेट में आ रहे हैं. तो व्हाट इज रूट टू, एन अपर बाउंड. रूट इज एन अपर बाउंड. ऑल द नंबर राइट टू रूट टू आर अपर बाउंड. द क्वेश्चन वेदर देर इज एनी अपर बाउंड लेफ्ट टू रूट टू, सपोज दिस इज रूट टू माइनस एप्सिलॉन. बिटवीन दीज टू देर आर इनफाइनाइट रैशनल्स, दे विल बी मोर देन दिस and they are member of S. So no number left of root 2 can be upper bound. Root 2 ke left ko ban sakta hai. Ab jara sa bhi left aoge iske beech mein kya number milenge na S ke. Isme bahut sare rationals hain, wo sare isme aaye hue nahi aaye hue. So that means for any epsilon positive there exists T belong to S such that T is greater than root 2 epsilon. Hence sup S kya ho gaya, हो गया. इससे दो ज्ञान मिल रहा है, एक तो सुप्रीम का जरूरी नहीं है सेट में होना, अपर बाउंड भी है और ये लीस्ट भी है और मेंबर भी नहीं है. तो व्हाट इज सुप्रीमम, लीस्ट अपर बाउंड. नोट, सुप एस मे नॉट
belong to S. जरूरी नहीं है सेट में हो, वो केवल बाउंड्री बताने के लिए है. वो सुप्रीम ऑफ अ सेट मे नॉट बी मेंबर ऑफ द सेट. हो भी सकता है, कोई आश्चर्य नहीं है. इनफीमम इनफीमम इनफेस इज व्हाट? इनफीमम एस इक्वल टू स्मॉल एम मींस व्हाट? इट इज द ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड जीएलबी एंड मींस व्हाट फॉर ऑल एक्स बिलोंग टू एस. X is greater or equal to small m and 2 for any epsilon positive. इससे बड़ा तो lower bound नहीं बनेगा, यह greatest lower bound है. यानी इससे बड़ा करेंगे तो कोई ना कोई member S का ऐसा जरूर मिलेगा. There exists T belong to S such that T is less than m plus epsilon. अगर T M प्लस से लेस हो गया तो ये लोअर बाउंड तो नहीं बन सकता. इसके राइट में एक एलिमेंट मिल गया आपको, तो जरा सा भी सेपरेट ऐड कर दोगे, ये नंबर क्या हो गया? बड़ा हो गया M से. ये ग्रेटेस्ट है तो ऐसा नहीं हो सकता कि उससे बड़ा कोई अप लोअर बाउंड बने. आपने बहुत सारे रिजल्ट प्रूफ करोगे, बहुत फंडामेंटल ही है, कंटिन्यूटी में, डिफ्रेंशियबिलिटी में, खासतौर से मोनोटोनिक फंक्शंस वगैरह में, सीक्वेंसेस में, इन सब का भरपूर इस्तेमाल होता है. ये जो डेफिनेशन है आपको याद होगा, थर्ड थ्योरम यू ही तो यूज करना होता है ना, फॉर एनी एप्सिलॉन. इफ देयर इज सेइंग समथिंग, फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर एनी एप्सिलॉन आई विल एस्टैब्लिश एग्जिस्टेंस ऑफ टी. ये टी तो कन्फर्म हो जाएगा ना. इफ एम इज इनफीमम देन फॉर एनी एप्सिलॉन आई कैन फाइंड टी इन एस. अब इस टी का इस्तेमाल करके जो ढूंढना ढूंढूंगा आगे, बट इस टी से तो नहीं मार कर सकता कोई ना मुझे. तो व्हेन आई नीड टू प्रोड्यूस डेल्टा, आई नीड टू प्रोड्यूस दैट एम, आई विल प्रोड्यूस फर्स्ट टी एंड थ्रू दिस टी आई विल प्रोड्यूस द डिजायर्ड. पहले ये तो मालूम चला कि ये एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये तो मानेगा ना मेरा एग्जामिनर. अगर वो मुझे एम को इनफीमम दे रहा है तो मैं ये तो कह सकता हूं ना दैट फॉर एनी एप्सिलॉन आई कैन प्रोड्यूस दिस टी इन एस सच दैट टी इज लेस देन एम प्लस एप्सिलॉन. अब ये टी मुझे बड़ी हेल्प करेगा आगे. ऐसे उस वाले में फॉर एनी एप्सिलॉन आई कैन फाइंड टी बिलोंग टू एस सच दैट टी इज ग्रेटर देन कैपिटल एम माइनस एप्सिलॉन. ये दो को दो इस्तेमाल करो ना तो ये बड़ी थ्योरम प्रूफ होती है. आपको याद हो कि जो मोनोटोनिक फंक्शन होते हैं उनकी हर पॉइंट लिमिट एग्जिस्ट करती है, ये बड़ा रिजल्ट है. उसका प्रूफ करने का तरीका बस यही होता है, आप चाहे तो ये लेके चलो या वो लेके चलो, अगली लाइन में प्रूफ मिल जाता है. देखिए यहां पर नेक्स्ट नोट, ये आज का सबसे इंपॉर्टेंट नोट है, यही है. हम बोलना सीख रहे हैं कि अनबाउंडेड कैसे बोलते हैं. अनबाउंडेड बोल के दिखाइए. अनबाउंडेड नहीं नहीं अनबाउंडेड जैसे मैथमेटिकली बोलते हैं. हाउ टू से इट इज अनबाउंड, सेट इज अनबाउंडेड, आइदर बिलो नॉट बाउंडेड और नॉट अबव. कम से कम एक तरफ से फेल होना चाहिए, नहीं होना चाहिए. लिखिए यहां पर, इफ एस इज नॉट बाउंडेड अबव. जब भी आपसे कोई कहे ना कि से इट इज नॉट बाउंडेड अबव, यू हैव टू से दीज लाइन्स. If S is not bounded above, then for any natural number, एक तो तय हो गया सेट S फाइंड हो सकता है क्या? S मेरा फाइंड हो सकता है? नहीं ना, होगा तो इनफाइनेट ही ना. कंफर्म. इनफाइनेट सेट की खासियत क्या होती है? उसका काउंटेबल सब इनफाइनेट सबसेट होते हैं, और ये काउंटेबलिंग और लेबलिंग ये हमारे लिए बड़ी यूजफुल है, कई जगह काम आती है. So for S which is not bounded above, then for any natural number, there exists Xn belong to S such that Xn is greater than n. जब भी कहा जाए आपसे आप ये बनाइए, एक S के अंदर ऐसे एलिमेंट मिल रहे हैं, you are getting element in S which are labeled. S may be uncountable, but we can find element in S which are labeled and each xn labeled element is greater than n. देखिए इस चीज को. Moreover, we can find x1,
x2 xn xn plus 1 such that xi is less than xi plus 1 and xr is greater than r. हम ऐसे ढूंढ सकते हैं कि नहीं, पहले तो ना हजम करना सीखते हैं कि एक्सेप्ट करना क्यों ऐसा हो रहा है, इसमें क्या क्लेम कर रहा है वो, उसने क्या क्लेम किया पूरे उसमें. सर यू गिव मी अनबाउंडेड सेट, ये तो क्लेम कर रहे हो आप प्रूफ में, ये तो दिखाया जाता है ना कि दिस एग्जिस्ट एंड दिस डज नॉट एग्जिस्ट. सर यू गिव मी अनबाउंड सेट विच इज नॉट बाउंड अबव सपोज, देन आई कैन प्रोड्यूस अ सबसेट ऑफ एस हुज एलिमेंट्स आर लेबल्ड By natural number and satisfying these two condition, this is increasing. X2 X1 से बड़ा है, X3 X2 by 3 ये भी मिल रहा है, साथ में हर XR R that is natural number R से बड़ा है. Now look at here. इस S में एक नई element ऐसा जरूर होगा ना जो 1 से बड़ा हो कि नहीं. This S must contain, वो दिया है, S is not bounded above, ये दिया हुआ है given. इसमें कोई ना कोई तो ऐसा एक्स होगा जो वन से बड़ा होगा कि नहीं, नहीं हुआ तो वन अपर बाउंड तो पक्का होगा ना. इससे नहीं, नहीं अनबाउंड अबव भी है और कोई वन से बड़ा भी नहीं है. दीज टू थिंग्स कैन नॉट गो टूगेदर. ठीक है, इन्होंने मुझसे कहा सर कोई वन से बड़ा दिखा दो, मैंने दिखा दिया एक एक्स है. फिर ये कहते हैं सर टू से बड़ा भी कोई होना चाहिए, देयर मस्ट बी सम एलिमेंट विच इज मोर देन टू कि नहीं. तो फिर मैंने एक ढूंढा वाई, टू से बड़ा दिखा दिया. इन्होंने कहा सर थ्री से बड़ा, इधर आए सर वन से बड़ा. इन लोग को नहीं पता वहां दिखा चुके हम, यहां भी कोई पूछ सकता है मेरा वन से बड़ा, फिर मैं ढूंढने जाऊंगा कौन सा वाला दिखाया था, विच वॉज दैट. सो बेटर क्या होगा, वेन आई वॉज लुकिंग फॉर आई कैन फाइंड विच इज ग्रेटर वन, आई पुट दिस सफिक्स सो दैट मुझे याद रहे कि कौन सा वाला वन से बड़ा था. नेक्स्ट टाइम आई नीड टू प्रोड्यूस आई प्रोड्यू द सेम एक्स वन, सेकेंड टाइम देर मस्ट बी एक्स टू विच इज मोर देन टू एंड सो ऑन एक्स एन, मिल रहा है. बट वाइल फाइंडिंग एक्स टू वट आई डू, आई चूज दैट एक्स टू विच इज मोर देन टू एज वेल एज मोर देन एक्स वन. मिलेगा नहीं मिलेगा, मैं ऐसा एक्स टू भी ढूंढ सकता हूं जो टू से भी बड़ा हो और एक्स वन से भी बड़ा हो. अगर नहीं मिला तो इनमें से कोई ना कोई अपर बाउंड. वाइल फाइंडिंग एक्स थ्री आई विल फाइंड विच इज मोर देन थ्री एंड एक्स टू एंड देयर मस्ट एग्जिस्ट. अगर नहीं मिला तो इन दोनों में से कोई ना कोई अपर बाउंड. सो व्हाट आई एम गेटिंग देन एक्स वन लेस देन एक्स टू लेस देन एक्स थ्री एंड सो ऑन, एंड साथ में ये भी कि एक्स ग्रेटर देन एन. किसी भी इनफाइनाइट सेट के अंदर ऐसे सबसेट कंस्ट्रक्ट करना अच्छी बात मानी जाती है, बड़ी बात मानी जाती है. सो वेन एवर यू हैव एन अनबाउंडेड अबव सेट, दैट मीन्स इन दैट सेट देयर एग्जिस्ट अ सबसेट विच इज काउंटेबली इनफाइनाइट, labeled by natural number and in increasing order, strictly increasing order, which is again unbounded above. This set itself is unbounded. This will be useful in the sequences. Similarly, ye samajh aa raha hai na ki when set is not bound above, we can construct this set. Similarly, not bound below, if next note S is not bounded below, then for any n there exists x belongs to xn belongs to s such that xn is less than minus n. कोई ना कोई तो माइनस वन छोटा होगा, कोई माइनस टू छोटा होगा, n का इस्तेमाल किया जा रहा है. So what? Moreover, there exists such that xi is greater than xi plus 1 decreasing order mein and xi is less than minus i, yeah xr is less than minus r. उससे तो बड़ा छोटा हो गई होगा पॉजिटिव से, बात है नेगेटिव से भी छोटा होना, इससे कहां ले सकते जितना चाहो उतना छोटा कर सकते हैं इसको. So it is not bound below. तो जब भी कोई पूछे आपसे कि it is not given set S is not bound above, construct this. This will be useful for further solving question. उस question में हो सकता है इसी का इस्तेमाल हो रहा हो पूरी LCD में, limit quantity differentiability में.
I'll use least those concept of 12th standard. A f of a minus h limit equal to limit f of a plus h equal to f of a continuous. ऐसे करते थे ना. We'll not use this. We'll use this as a just one of the tool. Majorly sequences. We'll discuss complete limit, continuity, differentiability with the help of sequences. दो टॉपिक ठीक आते हैं उससे हमारे. एक तो सीक्वेंस यूजफुल भी ज्यादा हो जाती है. ये वही करने की कोशिश कर रहा हूं मैं. एक सीक्वेंस बनाने की कोशिश कर रहा हूं. आई एम ट्राइंग टू कंस्ट्रक्ट अ सीक्वेंस विद इन एस. इजंट इट? आई हैव कंस्ट्रक्टेड अ सीक्वेंस विद इन एस एंड द सीक्वेंस इज स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग एंड डाइवर्जेंट. देखेंगे आप. कैन बी मेड एस लार्ज एज प्लीज. हियर आई हैव कंस्ट्रक्टेड अ सीक्वेंस विच इज डिक्रीजिंग एंड टेंडिंग टूवर्ड्स व्हाट? माइनस इन्फिनिटी. आई कैन मेक इट एज स्मॉल एज वी प्लीज. कहां जा सकते हैं? माइनस इन्फिनिटी जा सकते हैं इसको. तो वेन एवर सेट इज नॉट, पूछा भी गया है एज इट इज कॉम्प्लेक्स में. आप समझ लीजिए कॉम्प्लेक्स स्टार्ट होगी ना, तो ये आठ लेक्चर कॉम्प्लेक्स की सेम ही है. वहां उसने पूछा था एक क्वेश्चन एफ जीरो वन एफ वन जीरो और एफ सी से सी पे था एनालिटिक. ऐसे इससे जो पहला ज्ञान मिला एफ इज नॉट कॉन्स्टेंट बिकॉज डिफरेंट वैल्यूज. एंड दूसरा ये सी से सी पे एफ इज एंटायर. एंड देन थर्ड लिवोलीज थ्योरम हैज टू बी अनबाउंडेड. नॉन कॉन्स्टेंट एंटायर फंक्शन आर अनबाउंडेड, दैट वी लर्न इन कॉम्प्लेक्स. नाउ अनबाउंडेड द मोमेंट वी से अनबाउंडेड एंड देन दीज कंडीशन कम इन द पिक्चर. देयर एग्जिस्ट सीक्वेंस जेड एन बिलोंग टू सी सच दैट मॉड एफ जेड एन इज ग्रेटर देन एन. दिस it was one of the options it was required to claim. This is range na, it is not bounded. What we say function is not bounded, but this is set is not bounded. To yehi kehne ka tarika hoga. So whenever you say set is not bounded, say always in this way or that way. Agar dono taraf se hai to dono mil jayengi, ek increasing aur ek decreasing. Next note about boundedness. अच्छा जो एम्प्टी सेट है उसका सुप्रीमम माइनस इन्फिनिटी, इन्फिमम प्लस इन्फिनिटी. ऑब्वियसली ना दिस इज व्हाट, दिस इज रियल लाइन. दिस हाउ वी फाइंड सुप्रीमम, वी टेक एनी बाउंड एंड देन गो टूवर्ड्स लेफ्ट. दिस इज बाउंड, दिस इज बाउंड, दिस इज बाउंड. जल्दी ले आइए. कहां पहुंचेगा सबसे छोटा? दिस इज सुप्रीमम. फॉर लोअर बाउंड इनफिमम, टेक एनी बाउंड लोअर बाउंड, उससे बड़ी लोअर बाउंड, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड. नहीं तो जो हमारा एम्प्टी सेट है, नेक्स्ट नोट, सुप एम्प्टी सेट इज माइनस इन्फिनिटी एंड इनफिमम एम्प्टी सेट इज प्लस इन्फिनिटी. ये याद रखिए इसको. नेक्स्ट नोट, हम किसी भी सेट का सुप्रीम इन्फिमम समझ पा रहे हैं क्या होता है? इवन इफ वी हैव सेट ऑफ बाउंड्स देन ऑल्सो वी कैन टॉक अबाउट. नाउ सुप एस इक्वल टू इन्फिमम ऑफ द सेट ऑफ अपर बाउंड. इन्फिमम एस इक्वल टू सूप ऑफ द सेट ऑफ लोअर बाउंड. सूप आर इज डिनोटेड बाय प्लस इन्फिनिटी. सूप इन्फिमम आर इज बाय माइनस इन्फिनिटी. जब स्टैंडर्ड हम लोग तो इकट्ठे कर लेते हैं, इससे भी इंप्लाई हो रहा है नहीं हो रहा है? किसी सेट का इन्फिमम निकालना है, सारी अपर बाउंड निकाल लीजिए. अमोंग अपर बाउंड लास्ट ग्रेटेस्ट से सुप्रीमम. सुप्रीमम कैसे निकालेंगे? अमोंग उल्टा कर गए. सूप एस के लिए अपर बाउंड्स उनका इन्फिमम और इन्फिमम के लिए लोअर बाउंड्स उनमें सबसे बड़ी यानी उसका सुप्रीमम. अच्छा फाइ की अपर बाउंड का सेट क्या है? व्हाट सेट ऑफ अपर बाउंड्स फाइ? इसको नाम दो ना, एक तो दे दो यूएस और एल एस, द सेट ऑफ अपर बाउंड ऑफ
S the set of lower bound of S. ठीक है, तो अब यहां से सूप यूएस जो आएगा इन्फिमम यूएस, सूप एस इज इन्फिमम यूएस एंड इन्फिमम एस इक्वल टू सुप्रीम एल एस. ये नोटेशन हम लोग यूज करेंगे आगे, अभी बना लेते हैं. ठीक है, व्हाट इज यूएस? हाँ जी, वन से लेकर टेन तक क्या? अच्छा हाँ, अब ठीक है, दस एलिमेंट. ना ना, टेन पॉइंट समथिंग भी है. आपने लिखा ना सेट ऑफ अपर बाउंड. हाँ, तो अपर बाउंड 11 भी है. 10 भी है. आप उसको इग्नोर करिए ना. क्यों इग्नोर करें? सही है, 11 है अपर बाउंड. चलिए हाँ. अच्छा, आपकी डिक्शनरी में ये बीच के नंबर नहीं आते क्या? क्यों नेचुरल नंबर क्यों ले रहे हो? हाँ चलो ठीक है, पहले ले लेते, आपकी मान लेते. हाँ ठीक है, क्या नहीं है इसका? तो इन्फिमम 11 आ जाएगा उसका ना. लेकिन वो सुप्रीमम नहीं है, वो सेट का जो वन से लेकर. आपने सारी अपर बाउंड कहां इकट्ठी की है? सेट ऑफ द सेट ऑफ ऑल. अच्छा ऐसे बोलो ना सर, ऑल मिसिंग है. है जबस्ती गलत कर रहे हो उसको अपने आप को. सेट ऑफ ऑल अपर बाउंड, दैट इज व्हाट द सेट ऑफ अपर बाउंड्स. ऑल लगा लीजिए, लगाइए, बिल्कुल ठीक था, करेक्ट होना चाहिए उसको. सेट ऑफ ऑल अपर बाउंड. तो आपका यू फाई क्या है? आर. एल फाई क्या है? अब इसके साथ देखो, इसका इनफीमम फाई का सुप्रीम आ जाएगा, तो क्या आ गया? ठीक है ना, तो एम्प्टी सेट का ये सीक्वेंस बड़ा काम आता है. एम्प्टी हम लोग सीधे से स्टैंडर्ड यूज करते हैं कि किसी भी सेट का सुप्रीमम और इन्फिमम ये आर को बिलोंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है, पहले तो ये सोचना. ये जो इन्फिनिटी सिंबल्स है ना, दे आर नॉट मेंबर ऑफ रियल नंबर्स. माइनस इन्फिनिटी, प्लस इन्फिनिटी, ये सब रियल नंबर के मेंबर नहीं है. दे आर नॉट मेंबर ऑफ आर, एंड हैंस सम ऑथर यूज द टर्म डज नॉट एग्जिस्ट. अ सेट इज नॉट बाउंडेड अबव. कि दो तरीके कहने के, सेट इज नॉट बाउंडेड अबव, आइदर वी से सुप्रीमम एस इज नॉन एम्प्टी एंड सुप्रीमम डज नॉट एग्जिस्ट, और सुप एस इज प्लस इन्फिनिटी, ऐसे बोलते हैं. ठीक है, एस इज नॉट बाउंडेड अबव इफ एंड ओनली इफ सुप एस इज प्लस इन्फिनिटी. ये एम्प्टी सेट क्या हो गया? बाउंडेड. उसका सुप्रीम ये नहीं है, उसका सुप्रीम माइनस इन्फिनिटी है. एस इज नॉट बाउंड अबव इफ एंड ओनली सुप एस इज प्लस इन्फिनिटी. ठीक. और सिमिलरली आप ना ऐसे रियल लाइन पकड़ो, ऐसे रियल लाइन पकड़ ली, ऐसे रियल लाइन उस पे ऐसे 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 चिपका दीजिए सारे नंबर. चिपकाई मत, रख दीजिए केवल, ताकि मूव करा सके उसको. ये रियल लाइन, इसके ऊपर नंबर्स. Z दिख रहे हैं? Z कहां कहां है? दूर तक जा रहे हैं, यहां तक कहीं दिख रही है? कोई लिमिट उमिट कुछ नहीं. Neither bounded above nor below. ठीक है, सुप्रीम क्या है? R ले लीजिए. सुप्रीम क्या आ रहा है? प्लस इन्फिनिटी. मेरी तरफ से देखिएगा या आपकी तरफ से बताएं, इधर प्लस इन्फिनिटी, इधर माइनस इन्फिनिटी. ये है, हिला के ऐसे पलट दिया ऐसे. अब प्लस इन्फिनिटी कहां है? इधर. माइनस इन्फिनिटी कहां है? यहां. और नंबर कहां है? वो तो नीचे है ना. यहां क्या सेट है? ये एम्प्टी सेट बचा क्या है? एम्प्टी सेट ही बचा ना. तो इन्फिनिटी यहां आ गया, माइनिटी यहां आ गया. ठीक है, सुप्रीमम ऑफ एम्प्टी सेट, जो आपको सीक्वेंस ऑफ नेचुरल नंबर, सीक्वेंस ऑफ रैशनल्स एंड देन सीक्वेंस ऑफ डिनोमिनेटर एंड न्यूमरेटर, ये पूरा टॉपिक पढ़ाया जाता है, उसमें इसका बड़ा यूज होता है. दैट इन्फिमम ऑफ एम्प्टी सेट इज प्लस इन्फिनिटी एंड सुप्रीम ऑफ एम्प्टी सेट इज माइनस इन्फिनिटी. तभी आप वहां बता पाते हो सीक्वेंस डाइवर्ज नहीं कर रही. तो ये ध्यान रखेंगे हम लोग. कोई दिक्कत नहीं आ तक तो? यस. हाउ? इस हिसाब से कैसे कह रहे हो? प्लस. हाँ, प्लस कहां है?
कब नहीं है बाउंडेड बॉक्स, प्लस इन्फिनिटी, समझ गए ना। आइदर नहीं कह रहा हूं आइदर माइनस प्लस इन्फिनिटी, बट आई एम सेइंग नॉट बाउंडेड अबव इफ एंड ओनली सुप एस इज प्लस इन्फिनिटी। सो एम्प्टी सेट इज व्हाट, माइनस इन्फिनिटी राइट, सुप्रीमम दैट इज बाउंडेड। एनी सेट इज बाउंडेड इफ इट हैज अ पेयर ऑफ अपर बाउंड एंड लोअर बाउंड। नेक्स्ट पॉइंट, सुप एस इक्वल टू इन्फिमम एस इंप्लाइज इंप्लाइड बाय एस इज सिंगलटन। किसी सेट के इन्फिमम सुप्रीमम अगर इक्वल हो जाते हैं तो एक ही तरीका हो सकता है कि सेट वो सिंगलटन हो। बहुत छोटी छोटी चीजें हैं बट कितना इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। रिकॉल रॉल्स थ्योरम, एफ ए इक्वल टू एफ बी, एक कड़ी से देता है ना वो एफ इक्वल टू एफ बी, वहां पर दो ही केस बनते हैं। इफ एफ इज नॉट कॉन्स्टेंट देन सूप इज नॉट इक्वल टू एफ ए एफ बी, और इन्फिमम इज नॉट इक्वल टू एफ ए, कोई एक इन दोनों की इक्वल नहीं होगा सिर्फ इसके, क्योंकि मेरा फंक्शन अगर कांस्टेंट नहीं है तो रेंज में सिंगलटन नहीं हो सकता। दिस इज इफ एंड ओनली सूप एस इक्वल टू इन्फिमम एस इक्वल टू इंप्लाइज इंप्लाइड बाय एस इज सिंगलटन। एंड नेक्स्ट, बताइए इसका सुप्रीमम क्या आएगा इस सेट का। मैं सेट दे रहा हूं एस, इसमें एलिमेंट कैसे आ रहे हैं, अभी तो आपने इस सेट का सुप्रीमम क्या आया था, और इन्फिमम जीरो, तो सूप एस इज वन इन्फिमम एस इज जीरो, जीरो सेट में नहीं है। अब इसका इन्फिमम क्या आएगा, व्हाट इज इन्फिमम एस, इन्फिमम एस वन, एन इक्वल टू वन रखेंगे तो कहां तक जाएंगे, टू, जो मेरा इसके अंदर एलिमेंट आ रहे हैं कौन कौन से आ रहे हैं, वन प्लस वन बाई वन फैक्टोरियल, एन में एन प्लस वन टर्म है ना, तो वन में टू टर्म आएंगे, देन दिस इज एन, सो हाउ मेनी टर्म्स, एन प्लस वन फॉर एन इक्वल टू वन हाउ मेनी टर्म्स, दिस बिलोंग्स टू एस, वन प्लस वन टू फैक्टोरियल इट बिलोंग टू एस एंड सो वन। सो व्हाट इज सूप एस, इन्फिमम एस, इन्फिमम एस इक्वल टू टू, एंड वन से स्टार्ट किया ना, वन प्लस वन बाई जीरो से स्टार्ट किया, तरह से कहा जाए तो इन्फिमम एस इक्वल टू टू एंड सूप एस इक्वल टू, हम आगे प्रूफ कर पाएंगे ई सूप एस, जब सीक्वेंस पढ़ेंगे तो बता पाएंगे कि ये ई है, ठीक है। ई इज नोटेशन फॉर द लिमिट ऑफ सीक्वेंस विच इज इंक्रीजिंग एंड इट ऑलवेज कन्वर्ज टू इट्स सुप्रीमम, बट अभी देख सकते हैं इसको कि ये इसका ये एन टेस्टिबिलिटी क्या बन जाएगा, ऐसे ऐसे करते वन से स्टार्ट हुआ है ना, ई आएगा ई टू ई की सीक्वेंस क्या होती सीरीज, वन प्लस वन बाई टू, ये इसका सुप एस क्या आ गया ई, कहीं दूर तक नहीं है इसके अंदर, इसमें सारे कैसे रैशनल नंबर ही तो आ रहे हैं सारे इसमें। दिस इज व्हाट इन्फिमम सुप्रीमम ऑफ अ सेट, दिस वाज़ द क्वेश्चन। एस इक्वल टू एक्स बिलोंग्स टू क्यू सच दैट एक्स स्क्वायर इज लेस देन टू, व्हाट इज सुप एस एंड इन्फिमम एस, क्या रूट टू और इन्फिमम माइनस रूट टू। दिस इंप्लाइज एक्स शुड बी बिटवीन माइनस रूट टू एंड रूट टू ना, तो ये पूरे माइनस रूट टू और रूट टू इसके बीच के चाहिए, बट कौन चाहिए रैशनल, सो दिस इज अपर बाउंड दिस इज लोअर बाउंड बट दिस इज लीस्ट अपर बाउंड बिकॉज द मोमेंट यू गो हियर देर आर लॉट्स ऑफ रैशनल्स हियर लॉट्स ऑफ रैशनल्स सो दिस इज इन्फिमम दिस इज सुप्रीमम सो इन्फिमम सुप्रीमम नीड नॉट टू बी इन द सेट, ठीक है। लिखिए नेक्स्ट स्टेटमेंट, वेरी इंपॉर्टेंट रिजल्ट अबाउट आर, एवरी नॉन एम्प्टी सब बाउंडेड कॉल्ड कंप्लीटनेस प्रॉपर्टी, एवरी नॉन एम्प्टी बाउंडेड सबसेट ऑफ आर
हैज सुप्रीमम एंड इनफीमम इन आर. एवरी नॉन एम्प्टी बाउंडेड सबसेट ऑफ आर रियल नंबर्स हैज सुप्रीमम इन इनफीम एंड इनफीमम इन आर. अंडर द वर्ड इन आर. इन आर देखिए बड़ी पॉपुलर दो फील्ड है, सी एच जीरो वाली, कट जीरो वाली दो बड़ी पॉपुलर फील्ड है, क्यू प्लस डॉट एक आर प्लस डॉट, फील्ड ऑफ रियल नंबर्स एंड फील्ड ऑफ रैशनल्स. आई कैन नॉट यूज द सेम सेंटेंस फॉर क्यू दैट एवरी बाउंडेड सबसेट ऑफ क्यू हैज इनफीमम सुप्रीमम इन क्यू. हियर इट इज बाउंडेड सबसेट ऑफ क्यू बट इट डजंट हैव इनफीमम सुप्रीमम इन क्यू. ये सीक्वेंस में यही चीज पूछी भी जाती है कि एक कन्वर्जन सीक्वेंस मिलेगी उसी के अंदर, सिंस इट इज बाउंडेड इट हैज टू बी इन दैट ओनली, जबकि जरूरी नहीं है. अगर क्यू है तो कोई कुछ नहीं कह सकता. आर में गारंटीड है कि एवरी बाउंडेड सबसेट ऑफ आर इफ नॉन एम्प्टी मस्ट हैव सुप्रीम एंड इनफीम इन आर, क्योंकि एम्प्टी सेट भी बाउंडेड है, इसका सुप्रीम इनफीम आर में नहीं है. इट्स सुप्रीम इज माइनस एम्प्टी एंड इनफीम इज प्लस एम्प्टी, बट इफ इट इज नॉन एम्प्टी देन इट हैज टू बी क्लियर. So this is something about bounded set and unbounded set. आपको इस set के बारे में देखना होगा. S equal to जीरो वन intersection m plus n root 2 m and n belong to z. Find सूप S and इनफीम S. ठीक है, प्रॉपर लिख के लाइएगा कल. ठीक है, फिर यहां से ऐसे दिखाना. What is the इनफीम सूप? M और N are Z, integers हैं, ध्यान रखिएगा. M और N दोनों integers हैं, negative positive दोनों. ठीक है, negative positive दोनों है. ये लिखे next term is इंटरवल. हम आज इंटरवल डिफाइन करने जा रहे हैं हम लोग. व्हाट इज वी आर यूजिंग इंटरवल फ्रीक्वेंटली ना इन काउंटेबिलिटी. हियर लेट अस डिफाइन इंटरवल सो दैट वी कैन यूज एज अ डेफिनेशन इंटरवल. लेट एस इज अ सबसेट ऑफ आर सच दैट इफ है तो ये there exists alpha not equal to beta belong to S, then for all t, t lies between alpha and beta implies t belongs to S. अगर कोई दो एलिमेंट अल्फा बीटा को बिलोंग कर एस को बिलोंग कर गए, इफ देयर एग्जिस्ट टू अल्फा एंड बीटा बिलोंग टू एस विच आर नॉट इक्वल, देन फॉर ऑल टी विच लाइज बिटवीन अल्फा एंड बीटा टी मस्ट बी मेंबर ऑफ एस. And then we say S is an interval. ठीक है, S is an interval. ये definition है. और आपको theorem recall करनी पड़ती, रट्टा माननी पड़ती, इस वजह से हम लोग definition इस्तेमाल नहीं करते हैं. Suppose famous theorem IVP, intermediate value property, Bolzano's IVP, क्या कहती है वो? Image of an interval under continuous function is interval. Famous theorem. Every year there's a question over IVP. Image of an interval under continuous function is interval. What is image? If I is interval, fi is image. Now you have to show fi is interval. How to show fi is interval? We must have definition of interval. So what I'll do, I'll take two points from fi and show every point between them is again in fi and we'll claim it. This simple method, aap wahi kijiye, apne aap proof ban jayega aapka. So how to claim set is interval? We take two arbitrary points if available. If not available, we'll say directly they are interval. Hence, by definition, empty set, singleton set are interval. Honge? Called trivial intervals. Next. And if sup S equal to beta,
including plus infinity. Infimum S equal to alpha, then S is written as alpha beta on the basis of member C. When set is interval, we know now how to denote interval. So these are notations for interval. Intervals always denote by these open bracket or close bracket in this way. When alpha beta are member of a not member, then this bracket, where from it is not member, we open the bracket, else it is close. So including infinity. So what is notation for empty set? Or what is notation for this set? No, supreme infimum use karna hai humko. Kyunki infinity belong kar nahi raha uske andar, empty set hai wo. Iska notation ye hai na, dono interval. इसका नोटेशन है ना आर प्लस नोटेशन जीरो, यहां भी ओपन नहीं होगा. ठीक है, सो देयर आर 13 पॉसिबल वेज टू राइट एम्प्टी सेट. एम्प्टी सेट लिखते कैसे कैसे हैं, 13 पॉसिबल वेज, लोग अलग ढंग से लिखते हैं, बट दिस इज वन ऑफ देम. विद द हेल्प ऑफ सुप्रीम इन्फिम वी आर राइटिंग, गॉट द आइडिया, इंटरवल. अब दो टर्म और आ जाते हैं, क्लोज इंटरवल. इफ सुप एस एंड इन्फिमम एस बिलोंग्स टू एस एंड एस इज interval, then we say S is closed interval. अभी दुखी होंगे आप अगर definition change कर लिया आपने. कब कहते हैं हम लोग closed interval? जब infimum supremum दोनों belong कर जाए, दोनों belong करते हैं. R plus is interval नहीं है, इंटरवल है ना. यूनियन जीरो अभी भी इंटरवल है. क्या नोटेशन है इसका? जीरो टू इन्फिनिटी. इट इज क्लोज इंटरवल, ओपन इंटरवल. इट इज नाइदर क्लोज इंटरवल नॉर ओपन इंटरवल. ओपन इंटरवल कब करेंगे? दोनों में क्रॉस कर दो. ओपन, ये क्लोज इंटरवल लिखा, ऐसे ही ओपन इंटरवल लिख लीजिए. ओपन में दैट इज दोनों बाहर हो जाए. Infimum S and sup S doesn't belongs to S. तो empty set कैसा है, open या close interval के तौर पे? So empty set is open interval, not close interval. ये मैं set नहीं पढ़ा रहा, open set, close set. सर आर ओपन भी होता है, क्लोज भी होता है. एमपी सेट ओपन भी होता है, क्लोज भी होता है. पढ़ा है ना बचपन में अपन लोगों ने, वो सेट की बात होती है. व्हाट इज हियर वी आर टॉकिंग अबाउट इंटरवल. एंड व्हाट इज डेफिनेशन ओपन इंटरवल? इट्स इन्फिमम एंड सुप्रीम बोथ शुड बी मेंबर देन क्लोज एंड बोथ शुड बी आउटसाइड देन ओपन. सो देयर बोथ आर आउटसाइड, नेदर सुप्रीम नॉर इन्फिम बिलोंग टू दिस एमपी सेट. सो इट इज ओपन इंटरवल. आर इज open interval, not closed interval. R is a set, as a set it is closed. वो आगे पढ़ेंगे क्यों closed है, उसकी definition अलग है. Closed set की definition अलग है और closed interval की definition अलग है.
वो चांस की बात आगे मिलेगी कि जो क्लोज इंटरवल होगा वो क्लोज सेट वहां बन जाएगा, ठीक है. बट इट इज नॉट दैट इफ वी हैव दिस आर विच इज क्लोज सेट तो क्लोज इंटरवल भी होगा वो, है ना. इट इज ओपन इंटरवल. ऐसे ये भी, ये जो मेरा आ रहा है जीरो टू इन्फिनिटी, यहां से क्लोज कर दूं यहां पर, अभी ये ओपन इंटरवल है, अब ये ना ओपन है ना क्लोज है, क्योंकि इन्फिमम तो आ गया, सुप्रीमम नहीं आया. जबकि एज अ सेट आप देखोगे ये क्लोज सेट है, एज अ सेट इट इज गोइंग टू बी क्लोज सेट. हम प्रूफ कर पाएंगे आगे, एज अ सेट इट इज गोइंग टू बी क्लोज, बट एज एन इंटरवल इट इज नॉट क्लोज. बिकॉज ये आगे आपको बड़ी तकलीफ दे सकता है ना. आईबीपी ये बोलती है इमेज ऑफ इंटरवल इज इंटरवल वन एंड फर्दर इट इलाबरेट्स इफ डोमेन इज क्लोज इंटरवल देन रेंज इज क्लोज इंटरवल. इफ डोमेन इज क्लोज इंटरवल रेंज इज क्लोज इंटरवल, यहां वो गड़बड़ हो सकता है अगर आप इसको क्लोज इंटरवल लेके चलोगे तो. दिस इज नॉट क्लोज इंटरवल, दिस इज सेमी क्लोज और सेमी ओपन. गॉट द आइडिया. इंटरवल का क्लोज होना ओपन होना किस पे डिपेंड करता है, उसके इनफीमम सुप्रीमम पे. इफ दे आर मेंबर देन इट इज क्लोज्ड, इफ बोथ आर एब्सेंट देन इट इज ओपन, एल्स सेमी ओपन और सेमी क्लोज. कुछ लोग शुरू में ऐसे बोलते थे, ओपन ओपन इंटरवल, क्लोज क्लोज इंटरवल, ओपन क्लोज, क्लोज ओपन, फिर ओपन ओपन को ओपन और क्लोज क्लोज को क्लोज. ऐसे ये ए बी ओपन ओपन क्लोज ओपन, ठीक है, ओपन क्लोज और क्लोज क्लोज, ठीक है. तो इसको क्लोज और इसको ओपन और इसको अभी भी वैसे ही क्लोज ओपन और ओपन क्लोज इंटरवल, मालूम चल रहा होता है किस तरह से ओपन किस तरह से क्लोज है. सो ओपन क्लोज इंटरवल, ओपन क्लोज इंटरवल मींस व्हाट, कंटेनिंग इट्स सुप्रीमम बट नॉट इनफीमम. क्लोज ओपन इंटरवल मींस व्हाट, कंटेनिंग इनफीमम बट नॉट, ठीक है. और बाकी ओपन में दोनों एब्सेंट है, क्लोज में दोनों, क्लियर है. तो इंटरवल एंड बाउंडेड सेट, इससे ये तो तय हो गया एवरी बाउंडेड सेट इज अ सबसेट, एवरी बाउंडेड सेट इज अ सबसेट ऑफ अ क्लोज इंटरवल ऑफ फाइनाइट लेंथ, ठीक है. टर्म लिखिए लेंथ ऑफ इंटरवल. इफ एस इक्वल टू ए कॉमा बी एंड और ए कॉमा बी और जो भी वेयर ए बी बिलोंग्स टू आर, ये ए बी बिलोंग्स टू आर मीन्स वी हैव टेकन बाउंडेड सेट एंड अमॉन्ग बाउंडेड सेट वी हैव लेफ्ट एम्प्टी सेट. लेट एस इक्वल टू दिस वेयर ए बी बिलोंग्स टू आर, इसमें तो वो नहीं आएगा एम्प्टी सेट. देन बी माइनस ए इज कॉल्ड लेंथ ऑफ एस. इंटरवल की जो लेंथ होती है अगर वो नॉन एम्प्टी बाउंडेड इंटरवल है तो सूप एस माइनस इनफीम एस. हर सेट साथ यूज नहीं करते आप, ये आप इसकी इंटरवल लेंथ नहीं बता सकते कि भाई ये है मेरा वन अपॉन, ये इंटरवल थोड़ी है. आप कहो सर इसकी लेंथ बताओ, इसकी लेंथ कहां से बताएंगे. दिस नॉट इंटरवल कि सुप्रीम वन है इनफीम जीरो है तो लेट अस टेक इट इज लेंथ वन. नो इट इज नॉट इंटरवल. फॉर इंटरवल सूप एस माइनस इनफीम एस इज टेकन एज द लेंथ ऑफ इंटरवल, एल्स इट इज ऑफ इनफाइनाइट लेंथ, ठीक है. सिंगलटन सेट जो है उसकी लेंथ जीरो ली गई है. तो इफ दिस इज इक्वल टू दिस एस तो लेंथ एस क्या हो जाएगी, एस इज जीरो, ठीक है. एंड हेंस बाय डेफिनेशन लेंथ ऑफ एम्प्टी सेट इज आल्सो जीरो. एंड हियर वी आर द लास्ट डेफिनेशन ऑफ टुडे, ताकि मेंटली तैयार रहो. The most important definition in real analysis, among definition, after Archimedean property, this second one. पूरा analysis ना कुछ कुछ छोटे छोटे definition में टिका हुआ है. अगर चार पांच choose करें ना वो एक ये होगी. एक तो of course Archimedean property, दूसरी ये neighborhood, तीसरा limit point, चौथा concept of sequence. अगर ये चार पांच चीजें ना पूरा analysis इसी पे टिका हुआ है. तो first we know what is bounded set. बाउंडेड सेट क्या होता है हमने देखा, उसका सुप्रीम इंटरवल जाने की कोशिश की. वी आर गिवन सेट, वी कैन ऑलवेज फाइंड. सेकंड टर्म वी टॉक अबाउट इंटरवल एंड अमॉन्ग इंटरवल ओपन एंड क्लोज. ओनली ओपन इंटरवल विच डजंट हैव सुप्रीम इनफीमम
of unbounded as well is empty set. Otherwise, all the open interval, if they have finite length, they are bounded, have supermedium in R only. देखिए आप नेबरहुड का टर्म क्या है, मतलब क्या होता है नेबरहुड से. नेक्स्ट टर्म लिख लीजिए डेफिनेशन बस. नेबरहुड क्या खतरनाक टर्म डिफाइन किया होगा इन लोगों ने. नेबरहुड हम लोग एनबीडी बहुत शॉर्टन करते हैं उसको. नेबरहुड क्या फील आता है, पड़ोसी नहीं, पड़ोसी नेबर, पड़ोसी इज नेबर, पड़ोस नेबरहुड. इट रिफ्लेक्ट्स अ सेट नॉट एलिमेंट. व्हेन यू से पड़ोसी दैट मीन्स एलिमेंट, बट व्हेन यू से पड़ोस इट इज अ सेट, इजंट इट. एंड दैट सेट हैज फ्यू बेसिक कॉन्सेप्ट. नेबरहुड व्हेनेवर वी टॉक अबाउट नेबरहुड दैट मीन्स देयर इज अ सेट एंड हूज नेबरहुड दैट मीन्स एलिमेंट. So we will always have a subset of R and an element of R. हम कल लिखा देंगे आपको, समझ लीजिए. We will have always a subset of R and an element of R. And the question is whether this subset is a neighborhood of alpha or not. यही तो होगा ना, ये पड़ोस है किसका भाई, whose, isn't it? आपका neighborhood और राहुल गांधी का नेबरहुड में कोई फर्क होगा कि नहीं होगा. इट डिपेंड्स ऑन द इंडिविजुअल हूज नेबरहुड वी आर टॉकिंग अबाउट. किसका बड़ा होगा नेबरहुड, आपका कि राहुल गांधी का? अच्छा आपका बड़ा होगा, उस बेचारे का भला हो, कहां से निकलेगा उसका नेबरहुड, वो 10 जनपद के बाहर निकलना मुश्किल है उसके लिए. नॉट सिक्योरिटी देन मूवमेंट, सिक्योरिटी इंक्रीज नेबरहुड इट सिंक्स एक्चुअली. तो उसका नेबरहुड बड़ा नहीं होगा, आप तो कहीं भी घुस जाओगे सब आपका है. दैट नेबरहुड डिपेंड्स ऑन द एलिमेंट एंड ऑफ कोर्स विच सेट इज नेबर ऑफ विच एलिमेंट. तो मैथमेटिकली दो चीजें मानी गई हैं, एक तो ये यू शुड बी मेंबर ऑफ योर ओन नेबरहुड, एटलीस्ट आपको अपने नेबरहुड में होना चाहिए. सुप्रीमम इन्फिमम नीड नॉट टू बी मेंबर, बट इफ एल्फ एस इज नेबर ऑफ एल्फा, एल्फा शुड बी. वो एम्प्टी सेट है, किसका नेबर, तो खुद के ही नहीं है वो. इट हैज टू बी. सेकेंड जो मैथमेटिकली एक्सेप्ट किया गया है ना, दिस इज सपोज अल्फा, इनका इनसे तो बननी चाहिए है ना, ऐसा वाजपेयी जी ने कहा था. वी कैन चेंज फ्रेंड्स बट नॉट नेबरहुड, नॉट नेबर्स. जब नहीं लाहौर यात्रा गए थे पाकिस्तान, तो उससे बाद में जब कारगिल के पहले, तो उनका ये बड़ा फेमस सेंटेंस है कि हम अपने दोस्त बदल सकते हैं, पड़ोस नहीं. सो हम लोग को तमीज करना चाहिए दूसरे साथ. यहां जो नेक्स्ट है ना, ये नेबरहुड मैथमेटिकली इसको एक्सेप्ट किया कि ये तो नेक्स्ट नेक्स्ट होना ही चाहिए. दूसरा ये नेबरहुड इज अ डायनामिक प्रोसेस, इट इज नॉट यूनिक, देयर कैन बी एन डिफरेंट सबसेट्स विच आर नेबर ऑफ सेम रियल नंबर अल्फा एज पर सिचुएशन. वही आप करते भी हो जिस दिन आप शिफ्ट होते हो. जी एस राय आए थे, उस पूरे फ्लोर पे 10 कमरे होंगे ऐसे ऐसे मान लीजिए. आप इसमें शिफ्ट हुए, फिर इसके यहां गए न्यूज पेपर मांग के लेके आए, फिर इसके यहां गए दूध मांग के लेके आए, फिर इससे चाय की पत्ती एंड सो ऑन. इन दिस वे यू इंक्रीज योर नेबरहुड. अनलेस कि आप फिल्मी स्टाइल में, नाना पाटेकर वाली स्टाइल में, कि बीबी को डायरेक्ट करते हुए देखो इस घर से बात मत करना, इस घर से बात मत करना है ना. सो नेबरहुड कैन नॉट बी क्लोज्ड. बड़ा सिंपल क्वेश्चन था सर, व्हाई वी हैव टेकन ओपन इंटरवल, व्हाई नॉट क्लोज इंटरवल. एंड सिंपल, दिस इज क्लोज इंटरवल और नॉट, दिस इज क्लोज इंटरवल. अगर मैं इसको ले लू, कौन है उसके नेबरहुड में? एक सहेली रो रही है, उसका साथी कोई नहीं है ना, सिंगल एलिमेंट, इजंट इट? सो अ डेफिनेशन ऑफ नेबरहुड बिकम्स ऑन टू कॉन्सेप्ट, वन इट शुड बी मेंबर एंड टू इट शुड बी ओपन, एटलीस्ट इट शुड कंटेन एन ओपन इंटरवल, ताकि इंक्रीज करने का ऑप्शन बना रहे. सो इफ अल्फा माइनस डेल्टा, अल्फा प्लस डेल्टा, किसी भी अल्फा से मैं ऐसे सबट्रैक्ट करता हूं और एड करता हूं तो एक इंटरवल बन जाता है. इसको हम लोग बोलेंगे स्टाइल मारना. ये अल्फा रहेगा और कहते ऐसे ऐसे करते रहेंगे, ठीक है, विल गेट दिस काइंड ऑफ नेबरहुड. इफ दिस इज कंटेन इन एस फॉर वन डेल्टा, जस्ट वन डेल्टा, ऐसे बस एक बार ऐसे कर दिया और ये सबसेट बन गया इसका, वी विल से एस इज अ नेबर ऑफ अल्फा. अगर आपका एस है क्यू, कोई भी रियल नंबर ले लीजिए, टेक एनी रियल नंबर, अब मात्र स्टाइल, कभी ये सबसेट बनेगा इसका?
ये कट लगाना, दिस इज नेवर सबसेट. सो यू सेड स्प्रेड ओवर आर, बट इट इज नॉट नेबर्ड ऑफ एनी रियल नंबर. टेक नेचुरल नंबर इंस्टेड ऑफ, आप कुछ कर लीजिए कोई रियल नंबर, देखिए बनेगा सबसेट इसका, कहीं भी चले जाइए ऐसे नहीं, isn't it? So neighborhood means what? A set containing not only alpha but an open interval containing alpha. A set is said to be neighbor of alpha. It contains an interval, that too open interval containing alpha. The moment an interval which is open and contains any element, it is uncountable. किसी open interval में एक भी element आ गया, फिर कितने आएंगे? Uncountable. तो अगर S किसी, अगर S को इसका subset बनाना है ऐसे, तो S को क्या होना होगा? Uncountable. If S wants to, suppose S goes to alpha and say, can I be your neighborhood, please, type का. So what alpha says, are you countable or uncountable? Simple सी बात है. If Q says to alpha any real number, can I be your neighborhood? Alpha says, no, you are countable. Only uncountable sets can be my neighborhood. That the dignity. So that set has to be first of all uncountable. But then Q complement goes to alpha. Sir, मैं तो uncountable हूँ, मैं बन जाऊँ? No, boss, you are not also. Uncountability is necessary, not sufficient, isn't it? Because you have to contain irrational, rational both. So this also never contain Q complement. So in this way, you need to analyze sets. एक दो दिन क्या कीजिए? Real number पे जितनी possibility आपके पास हैं, खुद बनाइए set. 1 by n, root n plus 1 minus root n. Try to put element into this and place on real line. And see what happens. This is ये बना लिया, कैसे move कर रहे हैं, और simplify कर लीजिए इसको. Try to visualize and then say they, whether they are bounded, unbounded. If bounded, what is supremum, what is infimum? एक बार ढूंढने कोशिश कीजिए. Randomly, सचिन तेंदुलकर भी ना सुबह आधे घंटे, यानी आज के जमाने में ले ले विराट कोहली भी सुबह एक घंटे नॉकिंग ही करता है. ठीक है, वो वैसे नहीं कि मैं तो वही वाला शॉट मारूंगा स्टाइल वाला. नो, इन फर्स्ट फ्यू आवर्स दे हैव टू नॉक फर्स्ट ऑफ ऑल. वो जो रिदम आपको ये करना चाहिए, टेक एज मैनी सेट एज पॉसिबल, ट्राई टू फाइंड वेदर दे आर बाउंडेड और नॉट. इफ यस, व्हाट आर देयर इनफीमम सुप्रीमम. देन अमॉन्ग इंटरवल्स, व्हाट इज योर अंडरस्टैंडिंग इंटरवल की, आप क्या अंडरस्टैंडिंग है? देन ऑफकोर्स नेबरहुड. आप बताइए कोई क्वेरी हो तो यहां तक. आस्किंग समथिंग एनीवन अबाउट पिछले क्लास से कुछ बचा नहीं है ना? काउंटेबिलिटी वाला हो गया खत्म पक्का ना? अभी जो आज मैंने सेट दिया वो काउंटेबल अनकाउंटेबल है, फाइनाइट इनफाइनाइट है. 01 इंटरसेक्शन क्या था? एस एम प्लस एन रूट टू एन एम एन बिलोंग्स टू जेड. फाइनाइट, काउंटेबली इनफाइनाइट, मल्टीपल करेक्ट ऑप्शन है. फाइनाइट होगा इनफाइनाइट होगा? ये इनफाइनाइट होगा. काउंटेबल तो पक्का हो गया क्योंकि ये अल्जेब्रिक नंबर है, ये अल्जेब्रिक नंबर है ना. काउंटेबल तो समझ में आ गया, काउंटेबल है. क्वेश्चन है फाइनाइट और काउंटेबल इनफाइनाइट. मैं आपसे जो कह रहा था ना, सेट बनाने की कोशिश की, जो देखिए वो सेट्स कैसे बन रहे हैं. इनफाइनाइट कैसे? दो चार एलिमेंट दिखा के, निकाल के दिखाओ मेरे को. दो एलिमेंट, तीसरा एलिमेंट. अच्छा चलो, फाइव एलिमेंट कहां है? एम्प्टी सेट उसका, ये सेट एम्प्टी कह रहे हो? चलो चार ऑप्शन ही हो गए ना. दिस इज से एस, देन ऑप्शन ए एस इज एम्प्टी, ऑप्शन बी एस इज फाइनाइट बट नॉट इक्वल टू फाइव, ऑप्शन सी एस इज सिमिलर टू एन, एंड ऑप्शन डी एस is similar to S2. ठीक है.